everyone, I'm Shivani Solanki and I welcome you all to the Law Wala channel where we are dealing with another very important minor law, that is prevention of women from sexual harassment at workplace. Ye specific act bana hai sirf aur sirf women ke liye. Now you might be having a question that when we are already having provisions related to sexual harassment in IPC, then ma'am, why POSH was required? Why POSH was required? We know we have section number, I'll write it over here, section number 354. Jab 354 hai already IPC mein, to fir hamare paas wapas POSH ki zarurat kyu padi? The point is ki IPC bahut purana tha and IPC mein jo provisions hai, wo general provisions hai. IPC provisions are applicable whenever sexual harassment takes place at any place. But POSH applies only when sexual harassment takes place at workplace. Agar workplace pe sexual harassment hua hai, then in that case, POSH is going to apply. Now, jis saal POSH Act enforcement mein aaya, usi saal IPC mein kuch sections add hue the, that is 354A, B, C and D. Isse pehle add ho gaye the, lekin year was the same. Hame pata hai ki POSH ki jo puri story hai, हिस्ट्री में अगर हम जाएं तो POSH की स्टोरी सिर्फ 2013 से स्टार्ट नहीं होती, उससे 20 साल पहले शुरू हो जाती है, दैट इज फ्रॉम भवरी देवी केस. बिफोर दैट लेट मी लेट यू नो दैट व्हाट ऑल थिंग्स आर वी गोइंग टू कवर इन दिस सेशन. फर्स्ट थिंग इज दैट वी आर गोइंग टू स्टडी द इम्पॉर्टेंट कमिटीज, दैट इज योर इंटरनल कंप्लेन कमिटी एंड द लोकल कंप्लेन कमिटी. अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं कि आपके एक एम्प्लॉयर की ड्यूटी क्या होती है अगर वो कुछ इंप्लॉयज को अपने यहाँ रखता है या उनसे काम कराता है, और सेक्सुअल हैरेसमेंट की डेफिनेशन क्या है, व्हाट इज द डेफिनेशन और व्हाट इज द ड्यूटी और द पावर्स ऑफ द डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर. नाउ सी, मैंने बोला कि ये भवरी देवी केस से इसकी पूरी स्टोरी स्टार्ट हो गई थी. भवरी देवी केस के फैक्ट्स कुछ ऐसे हैं दैट देयर वाज अ लेडी, एक गाँव में बिलोंग, राजस्थान की एक महिला थी जो कि एक एनजीओ का एक पार्ट थी. नाउ she was a village woman and she realized ki unke gaon mein kuch bal vivah ho rahe hain, so she wanted to stop that thing. She agitated, she resisted for that thing, and jo us gaon ke kuch log the belonging to a particular community, they had raped her in the presence of husband. After that there was an ngo, sorry, the woman was not a part of ngo, okay. After that she was a social worker, okay, Bhavri Devi was a social worker. After that ngo named Vishakha, so here the name of the woman was not Vishakha, okay, Vishakha is a ngo, so the ngo had filed a case. Yahan pe supreme court ne 1997 mein Vishakha versus state of Rajasthan ke case mein ye held kiya bachcho that there has to be certain guidelines which has to be followed by an employer while he is employing any person at his workplace. Because sexual harassment agar workplace pe bhi ho raha hai, it is violating the fundamental rights of women under article 14, 15, 19 and 21. Ye char articles hain jo ki hume is act ke objective ya preamble mein bhi dikhne wale hain. The second thing they gave was guidelines to prevent sexual harassment of women at workplace. So there were certain guidelines before this act, what was followed were the those guidelines. Lekin ye act mein aane ke baad हम इस एक्ट को फॉलो करते हैं, ओके. सेकेंड केस वॉज मेधा कोतवाल लेले वर्सेज यून ऑफ इंडिया 2012. 1997 में इस जजमेंट के बाद सब गाइडलाइंस बन के रह गई थी, बट मेधा कोतवाल फाउंड दैट इसका इफेक्टिवली इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा था इन गाइडलाइंस का. सो शी हैड रिटन अ लेटर एंड दैट लेटर वॉज कंसिडर्ड टू बी एज पिटिशन. इसको एक पिटीशन माना गया था एंड सुप्रीम कोर्ट सेड दैट फॉर द इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन ऑफ दिस एक्ट इट गेव सर्टन डायरेक्शंस टू द स्टेट. दे आस्क द स्टेट टू अडॉप्ट सर्टन मैकेनिज्म्स, कुछ ऐसे मेजर्स प्रोटोकॉल्स अपनाइए जिससे कि आप सेक्सुअल हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस को अवॉइड कर सके या इसको पनिशेबल बना सके. एंड इन केस स्टिल इफ दीज गाइडलाइंस आर नॉट इफेक्टिवली इंप्लीमेंटेड देन द एग्रीव्ड पर्सन कैन डायरेक्टली अप्रोच हाई कोर्ट ऑफ दैट कंसर्न स्टेट. सो मेधा कोतवाल के इस केस के बाद इन गाइडलाइंस को सीरियसली लिया गया था एंड उसके बाद हमारा ये POSH एक्ट एनफोर्समेंट में आया 2013 में. ओके, नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि क्या क्या इसके प्रीएम्बल है या क्या इसका ऑब्जेक्टिव है. तो विशाखा गाइडलाइंस वर कंसिडर्ड टू बी लॉ मेड अंडर
आर्टिकल 141 जहां पे सुप्रीम कोर्ट को पावर होता है. ओके, प्रीएम्बल में तीन इंपॉर्टेंट चीजें कही गई थी. पहला है दैट दिस एक्ट इज मेड टू प्रोवाइड द प्रोटेक्शन टू वुमेन अगेंस्ट एनी सेक्सुअल हैरेसमेंट दैट टेक्स प्लेस एट वर्क प्लेस. ध्यान रखना, सेक्सुअल हैरेसमेंट हो रहा है वर्क प्लेस पे हो रहा है, दैट इज इट. प्लस उसे प्रिवेंट भी करेंगे और उसका रिड्रेसल भी करेंगे, उस चीज को रोकेंगे भी. दूसरा, तीसरा क्या चीज है, उसको रिड्रेस करेंगे, मतलब इन केस एनी सेक्सुअल हैरेसमेंट हैज टेकन प्लेस देन वी विल मेक श्योर कि उस वुमेन को वहां पे रेमेडी प्रोवाइड करवाई जाए, कुछ अनुतोष दिया जाए. ओके, सेकेंड पॉइंट इज टू प्रोटेक्ट हर फंडामेंटल राइट्स. उसके फंडामेंटल राइट्स भी तो हैं, आर्टिकल 14 में इक्वालिटी दे रखा है, हमने 15 में काफी सारे राइट्स दिए हैं, हमने 21 में उसकी राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी के बारे में बात किया है. क्लियर. नेक्स्ट, योर थर्ड पॉइंट अंडर प्रीएम्बल इज दैट ये एक्ट कहीं ना कहीं हमारे इंटरनेशनल कन्वेंशन से भी इफेक्ट हुआ है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन 1993 हैड रेटिफाइड एन इंटरनेशनल कन्वेंशन एंड दैट कन्वेंशन इज एलिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन. तो डिस्क्रिमिनेशन वर्क प्लेस भी पर भी तो होता है ना. सो उसी चीज को देखते हुए, उसी चीज को देखते हुए यहां पे इस एक्ट को बनाया गया था. ओके, नाउ व्हाट आर द इंपॉर्टेंट डेट्स when it received precedence assent, it is on 22nd April 2013 and it came into force on 9 December 2013. 9 December becomes very important date. यहाँ से पहले भी state judiciaries में question आ चुका है. Now let's understand what is the range of this act, कितने chapters हैं, कौन कौन से sections उस chapters में हैं और क्या क्या चीजें या topics या chapter name हमारे पास है. So first chapter is from your सेक्शन नंबर 1-3 विच डील्स विद प्रिलिमिनरी, जहां पे हमें मिलेंगे डेफिनेशंस. सेक्शन नंबर 2 में तो डेफिनेशन मिलेंगे ही मिलेंगे, प्लस सेक्शन नंबर 3 में हमें स्पेसिफिक डेफिनेशन मिलेगी सेक्सुअल हैरेसमेंट की. नेक्स्ट इज चैप्टर नंबर 2, दैट इज योर सेक्शन नंबर 4, जो बात करता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आईसीसी. इफ यू सी वर्ड आईसीसी, इट मीन्स इंटरनल कंप्लेन कमिटी. अगर वुमेन के साथ सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ, वो जाएगी कहां? यहाँ पे उन्होंने बोला है कि आपको कोई मजिस्ट्रेट के पास या पुलिस थाने जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि वर्क प्लेस पे हुआ है ना. तो हम यहाँ पे एम्प्लॉयर को पहले से ही बोल रहे हैं कि आपने एक इंटरनल कंप्लेन कमिटी को कॉन्स्टिट्यूट करना है अपने कंपनी में या जो भी आपका एस्टेब्लिशमेंट है, अंडरटेकिंग कहीं पर भी. दूसरा है लोकल कंप्लेन कमिटी, एक और तरीके की कंप्लेन कमिटी है हमारे पास, विच इज अंडर सेक्शन नंबर 5-8, दैट इज योर चैप्टर नंबर 3. फोर्थ इज सेक्शन नंबर 9-11, विच इज डीलिंग एक्सक्लूसिवली विद कंप्लेन. कंप्लेन कैसे होगी, कौन कर सकता है, कहाँ करना है, कंप्लेन होने के बाद क्या होगा, क्या वहां पे किसी तरह की काउंसलिंग होने वाली है या कोई इंक्वायरी होगी, इंक्वायरी होगी तो उसके बाद क्या रिजल्ट्स आएंगे, वो सब डील होता है आपके चैप्टर नंबर 4 में. चैप्टर नंबर 5 में बोला जा रहा है इंक्वायरी इंटू कंप्लेन. यहां पर भी कंप्लेन और यहां पर इंक्वायरी इनटू कंप्लेन. दैट मींस बच्चों, जब वो पूरा कंप्लेन का इंक्वायरी का प्रोसीजर हो रहा है, उस वक्त क्या क्या पूरा प्रोसीजर फॉलो करना है आपके आईसीसी या एलसीसी को. सो दैट इज ब्रीफली मेंशनड इन योर सेक्शन नंबर 12-18. सेक्शन नंबर 19 डील्स विद द ड्यूटी ऑफ द एम्प्लॉयर्स. जो नियोजक है उसके क्या सारे ड्यूटीज होने वाले हैं, That means, जो पर्सन वहां पे employees को रख रहा है उसकी कुछ ड्यूटीज बनती है. चैप्टर नंबर 7 deals with the duties and powers of a district officer. अब यहाँ पे हमें दो important persons याद रखने हैं, employer and district officer. दो important committees ध्यान रखनी है, ICC and LCC. And last but not the least, the biggest chapter, that is chapter number 8, 21-30, which deals with miscellaneous. अब इस miscellaneous में हम पढ़ेंगे appropriate government के बारे में, हम पढ़ेंगे एनुअल रिपोर्ट के बारे में, फिर हम पढ़ेंगे कुछ पावर्स के बारे में, और फिर पढ़ेंगे हम पेनल्टी के बारे में, पनिशमेंट के बारे में एंड प्रोहिबिशन के बारे में. दीज ऑल आर द थिंग्स दैट आर गिवन अंडर योर सेक्शन नंबर 21-30. साथ ही साथ हम कुछ रिकॉर्ड्स के बारे में बात करने वाले हैं. ओके, सो लेट्स अंडरस्टैंड द डेफिनेशंस दैट आर गिवन अंडर दिस एक्ट. द फर्स्ट डेफिनेशन, दैट इज 2A, मेंशंस दैट हु इज एन एग्रीव्ड वुमन. वर्ड क्या है बच्चों, ध्यान से देखना, aggrieved women. You remember हमने लास्ट सेशन किया था डोमेस्टिक वायलेंस का, वहां पे 2A में क्या डिफाइन था, aggrieved person, व्यथित व्यक्ति कौन है, और यहां बोला कि व्यथित महिला कौन है. aggrieved women here means that women who is doing work at the workplace, क्योंकि workplace की offices की बात कर रहे हैं हम. तो in relation to workplace, अगर हम workplace की बात करें
तो उस केस में एग्रीव्ड वुमेन वो वुमेन है जो किसी भी एज की हो सकती है, ऑफ एनी एज, वेदर एम्प्लॉयड और नॉट. या तो वो वहां पे एम्प्लॉय हो सकती है या फिर वहां पे एम्प्लॉयड नहीं हो सकती है. फॉर एग्जाम्पल, इफ आई गो टू अ बैंक टू डिपॉजिट अ चेक, सो द वुमेन सिटिंग ओवर देयर हु इज अ कैशियर, एम्प्लॉयड है वो, उसके साथ अगर सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ, शी कैन गो इन पॉश, बट आई वेंट टू द बैंक, आई वॉज नॉट एम्प्लॉयड ओवर देयर. या फिर अगर वहां पे सच सेक्सुअल हैरेसमेंट टेक्स प्लेस विद मी, इवन इफ आई एम नॉट एम्प्लॉयड ओवर देयर, आई विल बी फॉलिंग इन टू द कैटेगरी ऑफ 2A, दैट इज एग्रीव्ड वुमेन. इज इट क्लियर? प्लस सेक्सुअल हैरेसमेंट हैज बीन कमिटेड बाय रिस्पॉन्डेंट. This woman alleges that she is a part of that workplace, either she is employed or not employed, and she has been subjected to sexual harassment by the respondent. कि respondent ने ऐसा कार्य उसके साथ किया है. अगर बात करें हम dwelling house की, तो dwelling house के लिए यहाँ पे aggrieved woman कौन होगा? Dwelling place कौन सी होती है? Dwelling place या dwelling household कौन सा होता है? जहाँ पे human beings रहते हैं. मतलब हमारे घर में आने वाली maid की बात कर रहे हैं. घर वर्क प्लेस कब होता है? घर कोई वर्क प्लेस थोड़ी ना होता है. हमारे लिए भी घर वर्क प्लेस नहीं है, लेकिन वर्क प्लेस उस मेड के लिए है जिसको हमने हायर किया है हमारे घर के काम करने के लिए. तो इन केस ऑफ ड्वेलिंग प्लेस और हाउस, विमेन ऑफ एनी एज एम्प्लॉयड इन ड्वेलिंग हाउस. अब एक बात बताओ, इन केस द सेक्सुअल हैरेसमेंट टेक्स प्लेस विद द मेड, शी कैन टेक द रेमेडी अंडर पॉश. बट वॉट इफ सेक्सुअल हैरेसमेंट takes place with the member of the family, will that person also go under posh? अगर घर के किसी member के साथ sexual harassment हुआ तो भी क्या वो posh में जाएगा क्या बच्चों? Answer is no, क्योंकि वो family member है, वो कोई employed नहीं है, या फिर वो कोई वहाँ पे employee नहीं है. That person is not the employee, या उसको हमने specifically काम करने के लिए वहाँ नहीं रखा हुआ है. क्योंकि वो member है तो posh में नहीं जाएगा, वो फिर IPC में जाएगा. ये ठीक है. और अगर कोई वायलेंस होता है तो वे डोमेस्टिक वायलेंस में जाएगा. इज इट क्लियर? नेक्स्ट डेफिनेशन दैट वी हैव इज 2B, जो कि कहता है एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट कौन है यहाँ पे, हु इज एन एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट. दे सेड इफ वर्क प्लेस इज आइदर एस्टैब्लिश्ड, आइदर ओन्ड और कंट्रोल्ड और फाइनेंस्ड, आइदर फुल्ली और सब्सटैंशियली बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, तो फिर वो प्लेस क्या होगी, तो फिर वो आपकी एप्रोप्रिएट अथॉरिटी क्या होगी, स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट. अगर जो प्लेस, दैट इज जो वर्क प्लेस है जहां पे हम लोग काम कर रहे हैं, वो या तो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट ने एस्टैब्लिश की है, या सेंट्रल गवर्नमेंट उसको ओन करता है या कंट्रोल करता है, या उसको फंडिंग, दैट इज फाइनेंस, स्टेट गवर्नमेंट से मिल रही है, तो उस केस में अप्रोप्रिएट अथॉरिटी स्टेट गवर्नमेंट होने वाला है. ध्यान रखना, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट बोल रहे हैं हम इन केस ऑफ वर्क प्लेस. अगर कोई ऑफिस है, सरकारी दफ्तर है, जहां पे राज्य सरकार द्वारा उस विभाग को या उस ऑफिस को, उस कार्यालय को कोई तरह का फाइनेंस मिल रहा है, या उसका कंट्रोल आपका राज्य सरकार कर रहा है, देन इन दैट केस वहां पे एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट कौन होगी, स्टेट गवर्नमेंट होगी. ओके, 2B में बोला अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर क्या है. अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर फॉर द पर्पस ऑफ दिस एक्ट मींस जहां पे नंबर ऑफ वर्कर्स आर लेस देन 10, 10 से ज्यादा कम कर्मचारी हैं, कम वर्कर्स हैं, इट अमाउंट्स टू अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर. ओके, 2E में हमने बोला डोमेस्टिक वर्कर कौन है. डोमेस्टिक वर्कर मींस घर में काम करने वाले लोग, मींस यहां पे आती है आपकी मेड. लेकिन इन्होंने डोमेस्टिक वर्कर को अच्छे से डिफाइन किया, बोला कि हर वो विमेन हु इज एम्प्लॉयड टू डू हाउस होल्ड वर्क, घर के कार्य करने के लिए आपने उसको एम्प्लॉय किया है इन हाउस होल्ड फॉर रेम्यूनरेशन, जिसको आप रेम्यूनरेशन दे रहे हो, कि नॉट सैलरी, रेम्यूनरेशन दे रहे हो, या तो कैश में दे रहे हो या काइंड में दे रहे हो, या तो कैश दे रहे हो या उसको कुछ कपड़े दे दिए, खाना खिला दिया, दिस इज अ सॉर्ट ऑफ काइंड. ओके, डायरेक्टली और थ्रू एनी एजेंट, या तो आप खुद से दे रहे हो या एजेंट के थ्रू उसको ऐसा रेम्यूनरेशन मिल रहा है, जो कि टेम्पररी बेसिस पे हो सकता है, परमानेंट बेसिस पे हो सकता है, पार्ट टाइम हो सकता है, फुल टाइम हो सकता है. मेड्स जनरली क्या होती है, टेम्पररी बेसिस पे होती है, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता है उनके साथ हमारा. अगर फुल टाइम भी आती है तो भी चलेगा, या पार्ट टाइम आती है तो भी, वो किसकी कैटेगरी में आएगी, डोमेस्टिक वर्कर की कैटेगरी में. बट द इंपॉर्टेंट थिंग दैट दे हैव मेंशनड एन एक्सेप्शन इज कि फैमिली मेंबर जो है आपके एम्प्लॉयर का, वो कभी भी डोमेस्टिक वर्कर की कैटेगरी में नहीं आएगा, बिकॉज ही इज अ फैमिली मेंबर ना. आपने उसको एक्सक्लूसिवली हायर नहीं किया है हाउस होल्ड वर्क करने के लिए. अब वो बात अलग है कि हम घर के काम करते हैं, मम्मी पापा का हाथ बटाते हैं,
तो हम बेटा बेटी होने के नाते निभाते, ऐसा नहीं है कि फिर हम डोमेस्टिक वर्कर की कैटेगरी में आ जाते हैं। ओके, इज दैट पॉइंट क्लियर? मूविंग फर्दर, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन इज 2F की एम्प्लॉय कौन है, मतलब हमारे बॉस की डेफिनेशन में कौन आएगा। एम्प्लॉय कौन होता है? जो आपको हायर करता है। सो एम्प्लॉय के डेफिनेशन में कहा है एनी पर्सन एम्प्लॉयड एट वर्क प्लेस। सॉरी सॉरी, एम्प्लॉय इज द पर्सन वर्किंग, एम्प्लॉयर इज योर बॉस। ओके, यहां लिख देती हूँ मैं, एम्प्लॉयर इज द बॉस, दैट इज द पर्सन हु हायर्स यू। एम्प्लॉय कौन हो गया? अगर लिटरल मीनिंग में मैं बोलू तो सर्वेंट हो गया या फिर आपका वर्कर हो गया है। तो एम्प्लॉय इज द पर्सन जो कि वर्क प्लेस पे क्या कर रहा है, कोई भी काम कर रहा है। एनी वर्क, इट कैन बी, ही कैन बी आइदर ऑन टेम्पररी बेसिस, एड हॉक बेसिस, दैट इज इन केस ऑफ एमरजेंसी, या डेली वेज बेसिस पे है। रोज आपको कहते हैं ना दिहाड़ी पे आना, दैट इज आज आना, आज का आज पैसे लेके जाना। तो कोई भी ऐसा पर्सन है जिसको आपने वर्क पे, फॉर एग्जाम्पल देखो कई बार कंस्ट्रक्शन साइट से है ना, वहां पे हम देखते हैं कि मजदूरी के लिए क्या किया जाता है, कुछ वर्कर्स को लेके आया जाता है जहां पे वो काम करते हैं, शाम को अपना पैसा मालिक से लेके जाते हैं, तो उस केस में ये लोग भी आएंगे। तो एम्प्लॉय क्या कर रहा है, टेम्पररी बेसिस एड हॉक या फिर डेली वेज बेसिस पे आता है, या तो उसकी हायरिंग डायरेक्टली हुई है या किसी एजेंट के थ्रू हुई है, विद और विदाउट द नॉलेज ऑफ एम्प्लॉयर। नॉट नेसेसरी यहाँ पे एम्प्लॉयर को पता है। फॉर एग्जाम्पल जो ठेकेदार होता है वो ज्यादातर क्या करता है, यहाँ पे वर्कर्स को लेके आता है पूरी बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन के लिए, या फिर कई बार ठेकेदार से नीचे वाले जो लोग हैं वो वर्कर्स को लेके आ जाते हैं काम के लिए, लेकिन ठेकेदार साहब को पता भी नहीं है कि हु इज वर्किंग ओवर हेयर और हु इज नॉट वर्किंग ओवर हेयर, राइट? सो इन दैट केस नॉट नेसेसरी दैट एम्प्लॉयर हैज द नॉलेज। अगर एम्प्लॉयर को नॉलेज नहीं भी है तो भी अगर आपके एजेंट ने उसकी हायरिंग कर ली है, एजेंट वहां पे उस व्यक्ति से काम करवाता है, वो पर्सन आपको आपका एम्प्लॉय होगा। यहां पर भी फॉर रेम्यूनरेशन और नॉट, या तो रेम्यूनरेशन के साथ आ सकता है या फिर बिना रेम्यूनरेशन के, या तो टर्म्स वहां एक्सप्रेस हो सकते हैं या इम्प्लाइड हो सकते हैं। ओके, इट ऑल्सो इंक्लूड्स एनी को वर्कर, इट ऑल्सो इंक्लूड्स कॉन्ट्रैक्ट वर्कर, प्रोबेशनर, ट्रेनी और अप्रेंटाइसी। हु इज अप्रेंटाइसी? देखो अप्रेंटाइसी वो पर्सन है जो कि अपनी स्किल्स से भी बहुत कम पैसा लेता है, वो इतना ज्यादा स्किल्ड भी नहीं है लेकिन बहुत ही मिनिमम पैसों में वो आ जाता है क्योंकि वो बहुत ज्यादा स्किल्ड पर्सन नहीं है। ओके, कमिंग टू 2G व्हिच डिफाइंस दैट हु इज योर एम्प्लॉयर। एक एम्प्लॉयर कौन होता है, मतलब आपका बॉस कौन हो सकता है? तो इन्होंने बोला है कि आपको अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना पड़ेगा, आपको अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना पड़ेगा। अगर हम बात करें पॉइंट वन की, देन इन रिलेशन ऑफ एनी डिपार्टमेंट, ऑर्गेनाइजेशन, अंडरटेकिंग, स्टैब्लिशमेंट, एंटरप्राइज, इंस्टीट्यूट, ऑफिस, ब्रांच या फिर एनी यूनिट ऑफ गवर्नमेंट, तो उस केस में हमारा एम्प्लॉयर कौन होगा? कौन होगा बॉस? द हेड ऑफ ऑल दीज पॉइंटर्स। सेकेंड पॉइंट सेज, अगर इसमें से कुछ छूट गया है, कोई पॉइंट अगर इसमें कवर नहीं हुआ है, तो फिर मैम यहाँ बॉस कौन बनेगा या एम्प्लॉयर कौन होगा? देन इन दैट केस एनी पर्सन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द मैनेजमेंट, फॉर द सुपरविजन और कंट्रोल ऑफ द वर्क प्लेस। सो इन दिस केस वेयर, इन ऑल दीज केस, सॉरी, इफ देर इज एनी अदर मैटर विच इज नॉट कवर्ड और विच इज नॉट फॉलोइंग इन ऑल दीज पॉइंट्स, देन हु विल बी योर एम्प्लॉयर? एनी पर्सन हु इज लुकिंग इन टू द मैनेजमेंट, सुपरविजन और कंट्रोल ऑफ योर वर्क प्लेस। थर्ड पॉइंट इज कि इन दोनों के रिलेशन में, इन दोनों के रिलेशन में, पॉइंट वन एंड पॉइंट टू दोनों के रिलेशन में एम्प्लॉयर विल ऑल्सो इंक्लूड पर्सन डिस्चार्जिंग कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन। अगर कोई पर्सन अपना कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे इनमें से किसी भी चीज का, इनमें से किसी भी चीज के हेड की कैटेगरी में आता है, देन ऑल्सो वो एम्प्लॉयर की कैटेगरी में। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि ये जो मैनेजर, सुपरवाइजर या कंट्रोलर या ये जो हेड है, ये आपके कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन है उस पर, मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट है, उसके साथ हायरिंग किस बेसिस पे हुई है? कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हुई है, तो भी वो यहाँ पे एम्प्लॉयर माना जाएगा। क्लियर? फोर्थ पॉइंट इज दैट ड्वेलिंग हाउस के केस में आपका एम्प्लॉयर कौन होगा? वो पर्सन होगा जो कि आपकी एम्प्लॉय के सर्विसेज का बेनिफिट ले रहा है या जिसने उसको एम्प्लॉय किया है। फॉर एग्जाम्पल एक घर में कोई माता जी है, माता जी ने एक मेड को क्या किया, यहाँ पे हायर किया कि आपको घर का काम करना है, देन इन दैट केस दैट माता जी बिकम्स दी एम्प्लॉई बिकॉज
उस घर में जो मेड की हायरिंग हुई है, जिसने एम्प्लॉय किया है, दैट इज दैट लेडी. ऑल्सो शी इज गेटिंग बेनिफिट फ्रॉम द एम्प्लॉयमेंट ऑफ दैट डोमेस्टिक वर्कर. अब माता जी ही क्यों, घर के सारे सदस्य जो हैं वो सब उस मेड की सर्विसेज का बेनिफिट ले रहे हैं, देन इन दैट केस वो सब लोग एम्प्लॉयर हो जाते हैं यहाँ पे. ओके, कमिंग टू अनदर डेफिनेशन, दैट इज वर्कर. वर्कर कौन होता है, सॉरी नॉट वर्कर, इट इज वर्क प्लेस कौन सी हुई. तो पहला तो हमने समझ लिया कि एम्प्लॉय कौन होता है, वो हमने समझा 2F में. 2G में हमने पढ़ा एम्प्लॉयर कौन होता है. एंड नाउ द फाइनल पॉइंट, दैट इज एक वर्क प्लेस क्या होती है. कब हम कह सकते हैं कि कोई प्लेस वर्क प्लेस की कैटेगरी में फॉल हो रही है, और अगर वो इस डेफिनेशन में फॉल होती है तो ही वहां पे पॉश एक्ट अप्लाई होगा. तो कौन सी जगह को हम वर्क प्लेस बोलेंगे. फर्स्ट प्लेस दे हैव सेड इज कोई डिपार्टमेंट, ऑर्गेनाइजेशन, अंडरटेकिंग, एस्टैब्लिशमेंट, एंटरप्राइज, इंस्टीट्यूट, ऑफिस, या फिर कोई ब्रांच है ऑफिस का या कोई यूनिट है उस ऑफिस का, देन इन दैट केस वो वर्क प्लेस की कैटेगरी में आएगी. और अगर ये इनमें से सारा या इनमें से कोई भी जगह इज आइदर एस्टैब्लिश्ड, कंट्रोल्ड, ओन्ड और फाइनेंस्ड डायरेक्टली या इनडायरेक्टली बाय योर एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, बाय योर लोकल अथॉरिटी, बाय गवर्नमेंट कंपनी, कॉरपोरेशन और कोऑपरेटिव सोसाइटी, इन पांचों में से किसी के भी द्वारा अगर वो एस्टैब्लिश की जाती है, कंट्रोल की जाती है, फाइनेंस की जाती है या ओन किया जाता है, तो वो जगह वर्क प्लेस की कैटेगरी में आएगी. किसकी कैटेगरी में आएगी, वर्क प्लेस की कैटेगरी. मतलब यहाँ पे इफ वुमेन इज वर्किंग एंड देन सेक्सुअल हैरेसमेंट टेक्स प्लेस, शी कैन टेक द रेमेडी ऑफ पॉश एक्ट. बराबर है ये चीज. तो फर्स्ट पॉइंट में आपको ये सारी चीजें ध्यान रखनी है. सेकेंड पॉइंट में इन्होंने बोला प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन है, प्राइवेट कोई वेंचर है, वेंचर इज अ सॉर्ट ऑफ एन एग्रीमेंट बिटवीन टू एंटिटीज और टू कंपनीज. ओके, कोई अंडरटेकिंग है, एंटरप्राइज, इंस्टीट्यूशन, एस्टैब्लिशमेंट, कोई सोसाइटी या ट्रस्ट है या कोई एनजीओ है या सर्विस प्रोवाइडर. हम कल ही पढ़ के आए थे डोमेस्टिक वायलेंस में सर्विस प्रोवाइडर कौन होता है. और इन ये जो सारी प्लेसेस हैं, इफ दे आर कंडक्टिंग द एक्टिविटी विच इज कमर्शियल इन नेचर, प्रोफेशनल इन नेचर, प्रोफेशनल में देखो स्कूल कॉलेजेस आ जाएंगे. ओके, वोकेशनल इन नेचर, एजुकेशनल इन नेचर, मेंटल, इंडस्ट्रियल, हेल्थ से रिलेटेड कुछ है, फाइनेंस, ऐसी कोई भी एक्टिविटी, इफ सच एक्टिविटी इज कंडक्टेड बाय एनी ऑफ दीज प्लेसेस, वी विल से दैट इट फॉल्स इनटू वर्क प्लेस. थर्ड इज हॉस्पिटल और नर्सिंग होम भी वर्क प्लेस में आता है. क्योंकि देखो, अगर कोई नर्स है वो हॉस्पिटल या किसी क्लिनिक में है एंड सेक्सुअल हैरेसमेंट टेक्स प्लेस अगेंस्ट हर, देन इन दैट केस फिर तो पॉश लगना ही चाहिए. तो हर चीज को या हर दायरे को देखते हुए दिस एक्ट हैज बीन कोडिफाइड. नेक्स्ट इज एनी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूशन, एनी स्टेडियम और एनी कॉम्प्लेक्स. तो कोई भी स्टेडियम पर भी अगर किसी फीमेल स्पोर्ट्स प्लेयर के साथ ऐसा कोई एक्ट होता है, शी कैन गो अंडर पॉश. फिफ्थ इज एनी प्लेस विजिटेड बाय एम्प्लॉई. मतलब मान लीजिए ऑफिस आपका ए लोकैलिटी में है, अब बी लोकैलिटी में अक्सर वहां से एम्प्लॉयज को बी लोकैलिटी पे आना पड़ता है. तो बी लोकैलिटी या बी वाले एरिया में भी अगर वो काम करते हैं, कैसे, इन द कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, जहां पे उनको लाया ले जाया कैसे जा रहा है, इंक्लूडिंग द ट्रांसपोर्टेशन गिवन बाय द एम्प्लॉयर इन द जर्नी. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज एन ए वुमेन जो कि बी जगह पे जा रही है फॉर द पर्पस ऑफ एम्प्लॉयमेंट, फॉर द पर्पस ऑफ एम्प्लॉयमेंट, एंड इफ शी इज ट्रेवलिंग बाय द ट्रांसपोर्टेशन जो कि आपके एम्प्लॉयर ने दिया है, and if during this journey in that vehicle or at this B location any sexual harassment takes place, she can go into posh. Example deti hu, you might have seen ki jab kabhi loan liya jata hai to there is a team jo aati hai. For example, agar hum home loan lete hain na for construction, to team aati hai, dekhti hai ki aapka ghar ka construction kitna ho chuka hai, kitna nahi ho chuka hai. तो फॉर एग्जाम्पल अगर कोई ए वुमेन है जो कि बैंक में कार्यरत है, शी इज एम्प्लॉयड इन बैंक, शी वर्क्स ओवर देयर एंड शी कम्स विद द टीम टू दैट हाउस टू विजिट दैट कंस्ट्रक्शन साइट एंड सी कि भाई कितना आपका जो है घर बिल्ड हो चुका है. बिकॉज जितना आपका घर बिल्ड होता रहता है उस कह सकते हैं इंस्टॉलमेंट्स या डिफरेंट डिफरेंट स्लैब्स में आपका लोन अमाउंट रिलीज होता रहता है. सो इफ दिस वुमेन कम्स टू from the bank comes to this place or the construction site and us journey ke beech mein jis gaadi se wo aa rahe hain, transportation se aa rahe hain, that has been given by the employer, us journey mein agar unke saath aur koi bhi unka
एम्प्लॉय है, सॉरी, उनका कोई भी और को वर्कर है साथ में, दे कंडक्ट सेक्सुअल हैरेसमेंट वाइल इन द जर्नी और एट दिस प्लेस विच इज विजिटेड बाय दिस वुमेन, देन इन दैट केस हम बोलेंगे सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ है एंड शी कैन टेक द रिलीफ अंडर पॉश एक्ट. ओके, एंड द लास्ट प्लेस इज ड्वेलिंग प्लेस और हाउस. फॉर एग्जाम्पल, मेड कम्स टू अवर हाउस एंड सेक्सुअल हैरेसमेंट टेक्स प्लेस विद हर, तो वहां पे शी कैन गो अंडर पॉश एक्ट. ओके, तो 2O में सब कुछ हमने डील किया है. वर्क प्लेस की कैटेगरी में क्या आएगा, अगर इस कैटेगरी में कुछ नहीं आता है बच्चों, एंड देन सेक्सुअल हैरेसमेंट टेक्स प्लेस, पॉश में, पॉश की रेमेडी में वो महिला नहीं जा सकती, देन शी हैज टू गो अंडर आईपीसी. ओके, नाउ लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज मेंट बाय सेक्सुअल हैरेसमेंट. सेक्सुअल हैरेसमेंट की आईपीसी की डेफिनेशन तो है, लेकिन यहां पर 2N और 3 में दो जगह डिफाइन कर रखा है, और क्या डिफरेंस है इन दो डेफिनेशंस में या इन दोनों के पॉइंटर्स में, वो अच्छे से समझेंगे. सेक्सुअल हैरेसमेंट कहां हो रहा है, पहली बात तो यहां पे बड़ा बड़ा पॉइंट लिख दिया गया कि वर्क प्लेस पे हो रहा है. 2N ने आपको इसका लिटरल मीनिंग बताया, जो कहता है कि एनी टाइप ऑफ अनवेलकम एक्ट और बिहेवियर, जो कि डायरेक्टली हो सकता है या इनडायरेक्टली, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से हो सकता है, जहां पर विमेन से क्या किया जा रहा है, कोई फिजिकल कॉन्टैक्ट बनवाने की कोशिश की जा रही है या कुछ एडवांसेस, फिजिकल एडवांसेस और फिजिकल कॉन्टैक्ट, अ डिमांड और रिक्वेस्ट फॉर सेक्सुअल फेवर्स आर बीइंग मेड टू दैट वुमेन, और मेकिंग सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स, ऐसे कुछ भद्दे कमेंट देना विच आर नॉट गुड इन नेचर, विच आर इनडिसेंट इन नेचर, और शोइंग पोर्नोग्राफी टू दैट वुमेन. एंड फिफ्थ इज अदर अनवेलकम फिजिकल वर्बल और नॉन वर्बल कंडक्ट ऑफ सेक्सुअल नेचर. तो ऐसा कोई भी फिजिकल या आप वर्बली बोल रहे हो या नॉन वर्बली कुछ ऐसा बोल रहे हो जो कि सेक्सुअल इन नेचर है, तो वो आ जाएगा सेक्सुअल हैरेसमेंट की डेफिनेशन है. तो यहां 5 पॉइंट दिए हैं और 5 पॉइंट सेक्शन नंबर 3 में भी दिए हैं. तो डिफरेंस कहां लाई करता है, डिफरेंस यहां लाई करता है बच्चों कि इन्होंने बोला कि ये 5 चीजें अगर हो रही है, ये 5 चीजें 1, 2, 3, 4, 5 These things are taking place with other circumstances. Other circumstances means, it means these circumstances. अगर ये 5 चीजें हो रही है 2N में mentioned 5 चीजों के साथ, then we will say that it amounts to sexual harassment. 5 points under section 3 along with 5 points under 2N will amount to sexual harassment. Section number 3 में बोला that we want to prevent sexual harassment. तो प्रिवेंट सेक्सुअल हैरेसमेंट में फर्स्ट आपका सबसेक्शन कहता है नो वुमेन विल बी सब्जेक्टेड टू सेक्सुअल हैरेसमेंट. देन फर्स्ट पॉइंट सेज इज एनी इंप्लाइड और एक्सप्रेस प्रॉमिस ऑफ प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट टू हर एम्प्लॉयमेंट. दिस डज नॉट मीन जस्ट सेक्सुअल हैरेसमेंट. सेक्सुअल हैरेसमेंट बच्चों तब होगा जब इस पॉइंट नंबर 1 के साथ ये 1, 2, 3, 4, 5 में से कोई भी पॉइंट यहां एड हो जाता है, तो हम कहेंगे नाउ इट अमाउंट्स टू सेक्सुअल हैरेसमेंट. Second is if implied or expressed threat of detrimental treatment, detrimental which is not good, which is dangerous, okay, which can harm that lady, detrimental treatment in her employment, कोई भी ऐसा धमकी दी जा रही है उसको कि तुमने ये काम नहीं किया तो फिर भैया तुमको फायर कर देंगे हम, okay, या फिर उसको उसके साथ बिहेव ऐसा किया जा रहा है that उसको किसी तरह का इमोशनल आप ब्रेकडाउन के लिए मजबूर कर रहे हैं. Third is एनी थ्रेट जो एक्सप्रेस हो सकता है, इंप्लाइड हो सकता है, अबाउट हर प्रेजेंट फ्यूचर और एम्प्लॉयमेंट स्टेटस. आप डरा रहे हैं उसको कि अगर ये काम नहीं किया तुम्हारा प्रमोशन नहीं होने वाला है, या ये कार्य नहीं किया तो तुम्हें बिना सैलरी के हम क्या कर देंगे, फायर कर देंगे. एंड इस 3 के साथ देखो, मात्र ऐसी धमकी दिया तो सेक्सुअल नेचर का तो कोई ऑफेंस हुआ ही नहीं ना बच्चों, फिर मात्र वो हैरेसमेंट होगा. लेकिन सेक्सुअल इन नेचर होने के लिए इट इज नेसेसरी दैट 2N में से कोई भी 5 पॉइंट्स should be added with any of the point with section number 3. Fourth point ye kehta hai ki if any interference is made with her work, intimidating or offensive or hostile work nature, work environment. For example, women is sitting, she is working on her laptop, boss aate hain aur uske sar pe dhamak ke khade ho jate hain. She is getting afraid of him. एंड कुछ इस तरीके से देखना, बोलना या ऐसा एटीट्यूड दिखाना ड्यूरिंग मीटिंग्स, या अगर वो आराम से बैठ के काम कर रही है तो आस्किंग हर कि जाके आप बालकनी में काम करो, आराम से कूलर या एसी चला के काम कर रहे हैं तो वो बंद कर देना, राइट. तो ऐसा आप वर्क एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हो दैट यू आर इंटरफेयरिंग विद हर वर्क.
इफ शी इज प्रेजेंट इन द मीटिंग तो यू आर आस्किंग जल्दी क्यों आ गए हो या लेट क्यों आ गए हो. उसका टाइम है 6 PM जाने का, यू आर आस्किंग हर की 7 PM जाएंगे आप, 8 PM जाएंगे. ओके और इंटिमिडेटिंग और ऑफेंसिव इस तरीके से आप ऑफिस में उससे बात कर रहे हो या फिर सबके सामने मीटिंग में उससे इस तरीके से बात कर रहे हो, विच इज नॉट गुड, विच कैन बाय विच शी गेट्स ऑफेंडेड. फिफ्थ पॉइंट इज आइदर ह्यूमिलेटिंग ट्रीटमेंट लाइकली टू इफेक्ट हर हेल्थ एंड सेफ्टी. यू आर ह्यूमिलेटिंग हर टू सच एन एक्सटेंट कि उसका मेंटल स्ट्रेस या मेंटल जो पीस है वो डिस्ट्रॉय हो सकता है. ओके फॉर एग्जाम्पल there is a boss, okay, and there is a female employee. Now boss comes and says ki agar aapne ye cheez nahi kiya hai na, ye cheez nahi kiya to, since maan lijiye if that female is in requirement of that job and boss says ki agar aapne ye kaam time pe nahi kiya, ye 5 din ka kaam aapne ek din mein nahi kiya, to I'm going to fire. To wo already pareshan hai, usko aur zyada pareshan kiya ja raha hai taki usko humiliating feel ho ya fir ye mehsoos karwaya jaye ki tumse achhi to ये फीमेल्स हैं या ये मेल है या कोई और एम्प्लॉय है जो और अच्छा काम कर सकता है. नॉट अप्रिशिएटिंग और नॉट क्रेडिटिंग द पर्सन हु इज डूइंग वर्क फॉर यू, वो किस में आ जाता है, ह्यूमिलेटिंग ट्रीटमेंट में आ जाता है, जो कि उसकी हेल्थ और सेफ्टी को क्या कर सकता है, हार्म कर सकता है. सो दिस इज योर सेक्शन नंबर 2N and 3. मूविंग फर्दर सेक्शन नंबर 4 पढ़ने वाले हैं जो कहता है एक इंटरनल कंप्लेन कमिटी होनी चाहिए. सिर्फ और सिर्फ सेक्शन नंबर 4 में इसके बारे में हमको मेंशन करके दिया, ठीक है, बना देंगे इंटरनल कंप्लेन कमिटी. लेकिन इस इंटरनल कंप्लेन कमिटी को बनाएगा कौन, इसमें लोग कितने होंगे, व्हाट विल बी द टर्म ऑफ दिस कमिटी, व्हाट विल बी द और हाउ द फीस एंड द अलाउंसेस विल बी पेड टू द मेंबर्स ऑफ दिस कमिटी, और इस कमिटी का जो भी मेंबर है या प्रिसाइडिंग ऑफिसर है उसका रिमूवल कैसे होगा या वो कब डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, ये सारे पॉइंट्स हमें सेक्शन नंबर 4 में मेंशन करके दिए. सेक्शन नंबर 4 सेज दैट इट विल बी कॉन्स्टिट्यूटेड बाय योर एम्प्लॉयर. एम्प्लॉयर कॉन्स्टिट्यूट करेगा कौन, एम्प्लॉयर ऑफ व्हाट, एम्प्लॉयर ऑफ वर्क प्लेस. बच्चों एम्प्लॉयर ऑफ वर्क प्लेस कॉन्स्टिट्यूट कैसे करेंगे इसको, इन राइटिंग. सो आईसीसी हमेशा राइटिंग में कॉन्स्टिट्यूट होने वाली है. अगर उस वर्क प्लेस का एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट एक से ज्यादा जगह पे, मान लो उसका मेन ऑफिस नोएडा में है, ओके मेन ऑफिस नोएडा में है लेकिन उसके एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स और भी जगह, मान लीजिए दिल्ली में है, मुंबई में है, कोलकाता में है, वेस्ट बंगाल में है, पुणे में है, देन इन दैट केस वॉज, तो फिर वो जितनी भी जगह पे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हैं उन सारे डिफरेंट प्लेसेस पे कमिटी होगी ही होगी. तो फिर दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, वेस्ट बंगाल, पुणे, सब जगह वहां पे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट होने वाली है, नॉट जस्ट द मेन ब्रांच. ओके अब इसका कॉन्स्टिट्यूशन क्या होगा, कॉन्स्टिट्यूशन की जगह होना चाहिए था कॉम्पोजिशन, कौन कौन लोग होने वाले हैं इसमें, कितने मेंबर्स होने वाले हैं. तो सबसे पहला पॉइंट यहां पे है कि जितने भी मेंबर्स इसमें अभी हम पढ़ने वाले उसमें से हाफ ऑफ द टोटल मेंबर्स मस्ट बी वुमेन, हाफ ऑफ द टोटल पर्सन शुड बी वुमेन. अभी काउंट करेंगे हमें कितने मेंबर्स वुमेन चाहिए. ओके फर्स्ट दे सेड कि हमें एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर चाहिए मैम. ओके प्रिसाइडिंग ऑफिसर मिल जाएगा लेकिन वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होगा, कहां से आएगा वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर. सो दिस सेक्शन नंबर 4 सेज प्रिसाइडिंग ऑफिसर वो होगा जो उस वर्क प्लेस में से सीनियर मोस्ट लेवल पे जो वुमेन है उसको हम प्रिसाइडिंग ऑफिसर बनाएंगे. प्रिसाइडिंग ऑफिसर भी वुमेन होनी चाहिए, एम्प्लॉयड एट द सीनियर लेवल एट वर्क प्लेस. जो भी वहां पे सीनियर मोस्ट महिला है वो सीधी सीधी प्रिसाइडिंग ऑफिसर बन जाती है. अगर मान लीजिए शी इज नॉट देयर, कोई सीनियर वुमेन आपके इस यूनिट में है ही नहीं या उस वर्क प्लेस पे है ही नहीं, देन इन दैट केस व्हाट, तो फिर हमारे जो दूसरे यूनिट्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट जो दूसरे ऑफिसेज हैं वहां के जो सीनियर मोस्ट फीमेल, सीनियर लेवल पे जो फीमेल है शी विल बी द प्रिसाइडिंग ऑफिसर. सेकेंड पॉइंट इज दैट वी नीड 2 मोर मेंबर्स, मिनिमम 2 तो होने ही होने चाहिए. किस लिए, हु हैव द एक्सपीरियंस इन द कॉजेज ऑफ वुमेन, सोशल वर्क या लीगल नॉलेज. इन तीनों में से किसी भी कैटेगरी में अगर उनको एक्सपीरियंस है तो 2 मेंबर्स वहां से आएंगे और 1 मेंबर आएगा हमारा एनजीओ से या किसी ऐसे एसोसिएशन से हु आर कंप्लीटली कमिटेड इन टू लुकिंग इन टू द इश्यूज रिलेटिंग टू द सेक्शुअल हैरेसमेंट अगेंस्ट द वुमेन. तो 1 मेंबर वहां से आ गया. अब नाउ लेट्स काउंट दैट हाउ मेनी मेंबर्स आर देयर, 1 2 3 4, तो टोटल 4 लोग हैं हमारे पास इस पूरे
आईसीसी में, तो चार में से तो दो वुमेन होनी ही होनी चाहिए. कितने होने चाहिए? टू मस्ट बी वुमेन. क्लियर? व्हाई? बिकॉज हाफ ऑफ द टोटल मेंबर्स मस्ट बी वुमेन. नेक्स्ट पॉइंट इज कि इनका टर्म कितना होगा? 3 ईयर्स होगा, ध्यान रखना. सेम गोज विद योर एलसीसी ऑल्सो. यहां हम इंटरनल कंप्लेन कमेटी पढ़ रहे हैं, सेक्शन नंबर 7 में हम पढ़ेंगे लोकल कंप्लेन कमेटी. तो लोकल कंप्लेन कमेटी में भी देखो बच्चों यही है, लोकल कंप्लेन कमेटी का हम कॉम्पोजिशन सेक्शन नंबर 7 में पढ़ने वाले हैं, तो वहां पर भी उनका टाइम ड्यूरेशन कितना रहने वाला है? 3 ईयर्स ही रहने वाला है. ओके, अब इनका फीस और अलाउंस कैसे मिलेगा? इनको फीस और अलाउंस भी स्पेसिफिकली किसका? दोज मेंबर्स विच आर अपॉइंटेड फ्रॉम एनजीओ. तो ठीक वैसे ही उनको फीस अलाउंस दिया जाएगा जैसे कि पॉश के रूल्स में दे रखा है. एंड द लास्ट पॉइंट इज कि ऐसे मेंबर्स या फिर चेयर पर सॉरी प्रिसाइडिंग ऑफिसर को क्या हम रिमूव कर सकते हैं? आंसर इज यस, दे कैन बी रिमूव्ड एंड दे विल गेट ऑटोमेटिकली रिमूव इफ दे डज डू एनी एक्ट विच इज कॉन्ट्रेरी टू योर सेक्शन नंबर 16. सेक्शन नंबर 16 में मेंशनड है पेनल्टी इन केस ऑफ कॉन्ट्रावेंशन ऑफ दिस एक्ट. सेक्शन नंबर 16 मेंशंस दी पेनल्टीज. ओके, नेक्स्ट इज इफ दे आर कन्विक्टेड फॉर एनी ऑफेंस इन एनी लॉ. किसी भी चीज के लिए, किसी भी ऑफेंस के लिए अगर उनको सजा मिल गई, सीधा सीधा यहां से भी रिमूवल. थर्ड इज इफ दे आर गिल्टी इन एनी डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग. अगर वहां दोष सिद्धि हुई, यहां से भी निकली. इफ दे हैव अब्यूज दिस पोजिशन विच इज प्रेजुडाइज टू द पब्लिक इंटरेस्ट. जो पोजीशन उनको दी गई थी उसका सम्मान नहीं करके दे हैव डन सच एन एक्ट विच इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लिक. लोक हित के विरुद्ध जाके कोई कार्य किया है, यहाँ पे उनका रिमूवल हो जाएगा. क्लियर? इस सेक्शन नंबर 4 क्लियर टू एवरी स्टूडेंट? जहां पे पढ़ा है हमने इंटरनल कंप्लेन कमेटी. कॉन्स्टिट्यूट कौन करता है? एम्प्लॉयर. ध्यान रखना, एम्प्लॉयर हमेशा राइटिंग में होने वाला है और इसकी कॉम्पोजिशन में आधे लोग विमेन होने वाली है. अगर डिफरेंट प्लेसेस पे इसकी यूनिट्स है तो सब जगह पे हमें क्या है? आईसीसी चाहिए ही चाहिए. इसके कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर चाहिए, वो कौन होंगी? सीनियर लेवल की फीमेल होनी वाली है. दो हमें मेंबर्स चाहिए जिनका कि एक्सपीरियंस होगा किसी सोशल वर्क में, लीगल नॉलेज में, या फिर उन्होंने किसी विमेन के कॉज के लिए काम किया हो. और एक मेंबर हमें चाहिए या तो एनजीओ से या एसोसिएशन में. टर्म कितना? 3 साल. फीस और अलाउंसेस कैसे मिलेगी मेंबर ऑफ एनजीओ को? As given under rules. और removal or disqualification हम 4 points already पढ़ चुके हैं. Okay? Moving on to next, that is local complaint committee. चारों section मैंने एक ही slide में डाल दिए हैं, हमें अलग अलग पढ़ने की जरूरत ही नहीं है. Section number 5th ने बोला कि इसके लिए notification कौन देगा? You see, local complaint committee is not required in every case, but yes, ICC is required in every case. अगर ICC नहीं है कुछ केसेस में तो लोकल कंप्लेन कमेटी बन सकती, कोई प्रॉब्लम नहीं. लेकिन इसके लिए नोटिफाई कौन करेगा? कौन बताएगा कि नाउ यू हैव टू मेक लोकल कंप्लेन कमेटी? 6th डील्स विद द कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन मतलब उसका गठन कौन करेगा. एंड कॉम्पोजिशन इज डेल्ट अंडर सेक्शन नंबर 7. ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना एग्जाम में. 6th में कॉन्स्टिट्यूशन बोला है मतलब कि ये ऐसी एलसीसी होगी. इसके लिए बताएगा कौन या कब बताया जाएगा. एंड 7 डील्स विद द कॉम्पोजिशन, दैट इज who all will be the members in LCC. And 8 बोलता है grants and audits. इस LCC को कुछ grants देने पड़ेंगे ताकि ये अपना काम जो है आराम से चला सके. Section number 5 says notification. तो यहाँ पे बोला है by appropriate government कि आपको LCC बनानी है, ये appropriate government बताएगा आपको. अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट यहां करेगा क्या? कोई भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, कलेक्टर, डेप्यूटी कलेक्टर, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, इन पांच में से किसी भी एक को एज अ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर यहां घोषित करने वाले हैं. क्या घोषित करेंगे? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर घोषित करेंगे. अब डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर का काम शुरू होता है जो कि आगे एलसीसी के बारे में बताएगा कि यहां पे आपको एलसीसी चाहिए, यहां पे आपको एलसीसी नहीं चाहिए. क्लियर पॉइंट? सो नोटिफिकेशन कौन निकालेगा? नोटिफिकेशन अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट निकालेगी. अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट कौन? हम ऑलरेडी डेफिनेशन में पढ़ के आ चुके हैं, इट कैन आइदर बी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट. क्लियर पॉइंट? नेक्स्ट, सेक्शन नंबर 6 में जब 5 में जब आपने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर बता दिया है, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इन 5 में से कोई एक को घोषित करेंगे. ध्यान रखना, 5 में से किसी एक पर्सन को हम अपॉइंट करने वाले हैं एज अ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर. नाउ व्हाट दिस डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इज गोइंग टू डू अंडर सेक्शन नंबर 6? District officer in every district will constitute a LCC.
वेयर वी हैव गोइंग टू मेक एलसीसी, फर्स्ट इज व्हेन देयर इज नो आईसीसी, इफ देयर इज नो इंटरनल कंप्लेंट कमिटी, और सेकेंड वेयर द कंप्लेन इज अगेंस्ट एम्प्लॉयर हिमसेल्फ. मान लीजिए देयर इज अ कंपनी एंड देयर इज ऑलरेडी एन आईसीसी, बट दिस टाइम द कंप्लेन हैज बीन फाइल्ड अगेंस्ट द एम्प्लॉयर हिमसेल्फ, बॉस के अगेंस्ट कंप्लेन हो गई बच्चों, देन इन दैट केस व्हाट, फिर आईसीसी नहीं चाहिए हमको, फिर हमें आईसीसी नहीं चाहिए, फिर वहां हम लोकल कंप्लेन कमेटी एक बनाने वाले हैं उस केस में. सो बी वेरी विजिलेंट अबाउट दिस फैक्ट कि यहाँ पे अगर आईसीसी नहीं है तो एलसीसी बनेगी, या फिर एलसीसी कब बनेगी, जब कंप्लेन एम्प्लॉयर के अगेंस्ट है. सेकेंड, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर क्या करेंगे, एक नोडल ऑफिसर को अपॉइंट करने वाले हैं. अब ये नोडल ऑफिसर की कहाँ जरूरत पड़ेगी, किसी तालुका में, इन एनी वार्ड, इन एनी म्युनिसिपैलिटी, आई थिंक म्युनिसिपैलिटी वर्ड हैज नॉट बीन रिटन ओवर हियर, यू कैन एड इट, म्युनिसिपैलिटी, एनी ब्लॉक और एनी तहसील. अ नोडल ऑफिसर विल बी एम्प्लॉयड. अब नोडल ऑफिसर को क्यों एम्प्लॉय किया जाएगा यहाँ पे, सो दैट ही कैन रिसीव द कंप्लेंट्स रिलेटिंग टू सेक्सुअल हैरेसमेंट अगेंस्ट वुमेन एट एनी वर्क प्लेस इन रूरल एरियाज और अर्बन एरियाज. रूरल एरियाज और अर्बन एरियाज में भी तो चाहिए ना हमें, ऐसा थोड़ी है दैट दीज ऑर्गेनाइजेशन, दीज डिपार्टमेंट्स, दीज एस्टैब्लिशमेंट्स, इंस्टीट्यूट, बैंक, दे आर ऑलरेडी ऑलवेज इन अ सिटी. नो, इन अर्बन एरियाज और इन रूरल एरियाज ऑल्सो वी कैन सी सच एस्टैब्लिशमेंट्स. तो उनके लिए हमने एक नोडल ऑफिसर बना दिया है. जब ही रिसीव्स द कंप्लेन, देन विद इन 7 days ही हैज टू फॉरवर्ड इट टू आईसीसी. 7 days का मामला याद रखना, जैसे ही नोडल ऑफिसर गेट्स द कंप्लेन, विद इन 7 days ही हैज टू गिव इट टू आईसीसी. एंड एलसीसी का जुरिसडिक्शन कितना होने वाला है, थ्रू आउट द डिस्ट्रिक्ट, जिसके लिए वो कॉन्स्टिट्यूट की गई है, उस पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए एलसीसी का जुरिसडिक्शन रहने वाला है. हाउ मेनी मेंबर्स आर देयर, तो इन्होंने बोला मेंबर्स कौन बनाएगा यहाँ पे, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर. मेंबर्स कौन बनाएगा यहाँ पे, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर. हमारे इंटरनल कंप्लेन कमेटी में कौन बना रहा था, इंप्लॉयर बना रहा था. ध्यान रखना बच्चों, ध्यान रखना, दोनों में फर्क यह है कि इंटरनल अंदर की अंदर बन रही है, उस कंपनी के लोग ही बन रहे हैं, लेकिन वेन इट कम्स टू लोकल कंप्लेन कमिटी, यहाँ पे आपका एक गवर्नमेंट सर्वेंट या पब्लिक सर्वेंट क्या कर रहा है, एक ऐसी कमिटी बना रहा है. सो इंटरनली तो कंपनी के अंदर अंदर बन गई, बट व्हेन इट कम्स टू दिस पॉइंट, यहां पे क्या हो रहा है, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इज अपॉइंटिंग और मेकिंग अ लोकल कंप्लेन कमिटी. इज इट क्लियर टू यू? आई स्टिल रिमेंबर व्हेन वी वर इन आवर कॉलेज डेज, राइट? सो व्हेन वी वर इन पुणे, वन ऑफ माई फ्रेंड कॉल वन डे एंड वी वर हैविंग कॉन्वर्सेशन. दैट इज व्हेन शी टोल्ड मी कि उनकी एक को एम्प्लॉय थी जिसके साथ ऐसा कुछ मैटर हुआ सेक्सुअल हैरेसमेंट का. एंड देन व्हाट शी डिड वाज शी इमीडिएटली वेंट टू पुलिस स्टेशन एंड शी वांटेड टू फाइल एन एफआईआर. ओके, व्हाट पुलिस ऑफिसर सेड वाज कि मैम आप अपने ऑफिस में एक बार शिकायत कीजिए. आपने शिकायत की आप? शी सेड नो. शी वेंट टू बैक टू द ऑफिस एंड वहां पे बॉस से बात किया. देन बॉस मेड अ कंप्लेंट, हैज रिटन अ कंप्लेंट, रजिस्टर्ड हर कंप्लेंट. एंड दोनों जो पर्सन्स थे जिनका, दैट इज योर रिस्पॉन्डेंट एंड द एग्रीव्ड वुमेन, बोथ ऑफ देम वर कॉल्ड और उनकी 3-4 काउंसलिंग करवाई, सो दैट ऑफिस के अंदर ही, कंपनी के अंदर ही उनका मैटर सुलझ जाए. दैट इज व्हेन शी गॉट टू नो दैट देयर इज एन आईसीसी, इंटरनल कंप्लेन कमेटी. उसके बाद भी जब मैटर आईसीसी से सॉर्ट आउट नहीं हुआ, देन आफ्टर 4-6 months शी वेंट टू लोकल पुलिस एंड फाइल्ड एन एफआईआर अगेंस्ट दैट पर्सन अंडर 506 एंड 354D, ओके, फॉर स्टॉकिंग ऑल्सो. क्लियर? इज द पॉइंट क्लियर? सो द फर्स्ट ड्यूटी ऑफ दैट वर्क प्लेस और द एम्प्लॉयर इज दैट जितना कोशिश कर सके वो मैटर अपने आप में ही वहां पे सॉल्व करे. बट स्टिल अगर नहीं हो पाता है, देन हम आगे पढ़ने वाले हैं कि आप वहां पे क्या कर सकते हैं. पुलिस स्टेशन में यहां से कंप्लेन फॉरवर्ड हो सकती है, वो भी इंक्वायरी के बाद. ओके, नाउ यू सी. सो हमारा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को बच्चों किसने अपॉइंट किया, सेक्शन नंबर 5 में, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट. ठीक है, अब सेक्शन नंबर 7 में डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर पूरा लोकल कंप्लेन कमेटी का क्या करने वाला है, कॉम्पोजिशन करने वाला है, जहां पे पहला होगा चेयरपर्सन. पहला क्या होगा, चेयरपर्सन होगा. दैट चेयरपर्सन विल बी फ्रॉम वन ऑफ द एमिनेंट वुमेन इन द फील्ड ऑफ द सोशल वर्क. यू विल रियलाइज स्टूडेंट्स, ये ए बी सी और ये जो डी है ना, इनका उस वर्क प्लेस से कोई लेन देन ही नहीं है, दूर दूर तक उनका कोई लेन देन नहीं है, बट दे आर स्पेशलाइज्ड इन वर्किंग फॉर द कॉज ऑफ द वुमेन और दे आर सोशल वर्कर्स और दे हैव एक्सपीरियंस और वर्किंग इन सच मैटर्स ऑफ सेक्सुअल हैरेसमेंट अगेन वुमेन्स. ओके,
पहला हो गया चेयरपर्सन, सेकेंड इज दे वॉन्ट वन मेंबर फ्रॉम वन मेंबर हु विल बी अ वुमेन वर्किंग इन तहसील ब्लॉक तालुका और वार्ड. थर्ड इज टू मेंबर्स विल बी देयर आउट ऑफ विच वन शुड बी अ वुमेन फ्रॉम एनजीओ. दिस केस वॉज ऑल्सो देयर इन योर आईसीसी बट दिस वॉज नॉट दैट यहाँ पे वुमेन होनी होनी चाहिए, बट इन दिस केस वन शुड बी वुमेन. दो लोग एनजीओ से होंगे लेकिन उसमें से एक वुमेन होगी. एंड बाद में क्या बोला, हाफ ऑफ द मेंबर्स शुड हैव लॉ बैकग्राउंड और शुड हैव लीगल नॉलेज. तो आधे लोगों ने लीगल नॉलेज होना चाहिए, मीन्स टू थ्री फोर, चार लोग ये हो गए. एंड पांचवा पर्सन हो गया दिस ऑफिसर दैट इज डीलिंग विद सोशल वेलफेयर ऑफ वुमेन एंड चिल्ड्रन. ऐसा कोई ऑफिसर है जिसने ऐसा महिला और बालक के कल्याण के लिए ऐसा कुछ कार्य किया रखा है, दैट पर्सन विल बी अपॉइंटेड एज दी और नॉमिनेटेड एज दी मेंबर ऑफ द एलसीसी. दे सेड दैट वन वुमेन बी नॉमिनेटेड फ्रॉम एससी एसटी और ओबीसी. ये पॉइंट में बोला इन्होंने, दिस पॉइंट जो ब्लू कलर का पॉइंट है दिस इज अंडर दिस सी पॉइंट, दैट इसमें से वन वुमेन शुड बी फ्रॉम एससी एसटी और ओबीसी एंड हाफ ऑफ द मेंबर्स दैट इज वन मेंबर शुड बिलोंग टू लॉ फील्ड और हैव लीगल नॉलेज. इज इट क्लियर? डी पॉइंट इज दैट ऑफिसर हु हैज वर्क फॉर द सोशल वेलफेयर ऑफ वुमेन एंड चिल्ड्रन. टर्म कितना होगा बच्चों, 3 years फ्रॉम द डेट ऑफ सॉरी 3 years फ्रॉम द डेट ऑफ अपॉइंटमेंट बाय डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर. क्लियर? एंड वॉट विल बी द प्रोसीजर ऑफ रिमूवल और वॉट विल बी द ग्राउंड ऑफ रिमूवल, सेम एज गिवन अंडर सेक्शन नंबर 4. That is, ICC में जो removal के grounds थे, that is, if the person is held guilty for any disciplinary proceeding or convicted for any other offence in any other law, या फिर he has abused his position, or there was one more point that he has worked or he has done any act contrary to section number 16 which mentions about the penalties. Is it clear, students? Now we will move on to further point. I'll erase all this so that things become bit clear and doesn't get messy for you. Okay, next is grants and audits. Now this LCC requires some grants and audits to function better. To isko grants aur audits dega kaun? To unhone bola central government is grant ko kya karega, finalize karega, wo bhi kab, after appropriating it with your parliament. Parliament ke sath ye log appropriate karenge, decide karenge this amount has to be kept for this purpose and then the central government is going to give it to state government. और जब ये स्टेट गवर्नमेंट के पास आएगा, स्टेट गवर्नमेंट क्या करने वाला है, स्टेट गवर्नमेंट इज गोइंग टू पे फॉर द एलसीसी. ओके, नेक्स्ट, जब ये स्टेट गवर्नमेंट ने एलसीसी के लिए स्पेसिफिकली उस फंड को अलग से रखा है देन इन दिस केस स्टेट गवर्नमेंट इज गोइंग टू सेट अप एन एजेंसी. अब ये एजेंसी क्यों बनाई जा रही है, सो दैट नाउ दिस एजेंसी कैन डिस्ट्रीब्यूट द फंड्स. स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को भेजा आफ्टर अप्रोप्रिएटिंग इट विद पार्लियामेंट, स्टेट गवर्नमेंट ने एजेंसी बनाया, एजेंसी को सारा अमाउंट सारा फंड ट्रांसफर किया. अब ये एजेंसी डायरेक्टली पे करती है किसको, हमारे चेयरपर्सन को और मेंबर्स को. दिस इज चेयरपर्सन एंड मेंबर्स, चेयरपर्सन और मेंबर्स को पे करती है और साथ ही साथ हमारे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स को. इज इट क्लियर? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स को पे करने का पॉइंट, दैट इज जब हम बात करते हैं फीस एंड अलाउंसेस की, दैट इज गिवन अंडर सेक्शन 7 सबसेक्शन 4. जो हमारे इस एजेंसी का मैनेजमेंट होगा दैट विल बी डन बाय अकाउंटेंट जनरल ऑफ स्टेट. हु इज गोइंग टू मेंटेन दैट एजेंसी और द अकाउंट ऑफ दैट एजेंसी, दैट इज द अकाउंटेंट जनरल ऑफ द स्टेट. यहां से सवाल आ सकते हैं बच्चों, अच्छे से मार्क करके रखेंगे, दैट इज अकाउंटेंट जनरल ऑफ द स्टेट. एलसीसी के बाद अब हम आएंगे इंपॉर्टेंट चीज पे कि चलो मैम हमने कमेटी देख ली कि कौन इस कमेटी में मैटर देखने वाला है, बट एटलीस्ट नाउ टेल अस द प्रोसीजर कि कंप्लेन होगी कैसे और उस कंप्लेन को जब तक डिस्पोज ऑफ नहीं किया जाता है तब तक क्या सारे कैसे विटनेसेस आने वाले हैं, कैसे इंक्वायरी होने वाली है, क्या टाइम पीरियड रहेगा इंक्वायरी को फिनिश करने का, एंड इफ रिस्पॉन्डेंट इज हेल्ड गिल्टी तो फिर कॉम्पनसेशन या अमाउंट कैसे हम उससे रिकवर करेंगे. ओके, तो कंप्लेन हम किसको करेंगे. फर्स्ट क्वेश्चन इज सेक्शन नंबर 9 सॉल्व करता है हमारी ये प्रॉब्लम कि अगर सेक्सुअल हैरेसमेंट की कंप्लेन है तो इट विल बी मेड ऑलवेज बाय एग्रीव्ड वुमेन एंड नन अदर पर्सन. एग्रीव्ड वुमेन करेगी और वो भी कैसे, रिटन कंप्लेन करना है बच्चों, यहां पे लिखित शिकायत होनी चाहिए. सेकंड इज शी कैन कंप्लेन टू होम, आईसीसी को कर सकती है
और अगर आईसीसी नहीं है तो एलसीसी को कर सकती है। क्यों? क्योंकि हमने सेक्शन नंबर 6 में अब भी पढ़ा कि अगर आईसीसी नहीं है तो एलसीसी का कॉन्स्टिट्यूशन होगा, तो वैसे ही अगर आईसीसी नहीं है तो एलसीसी को आप जाके कंप्लेन कीजिए। लेकिन करना कितने टाइम में है मैम? 3 months फ्रॉम द डेट ऑफ कमीशन ऑफ द ऑफेंस, और लगातार ये ऑफेंस होता चला आ रहा है। दैट मीन्स दिस ऑफेंस हैज बीन कंटिन्यूड सिंस लॉन्ग। देन इन दैट पॉइंट लास्ट जब वो सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ था उससे 3 महीने के अंदर अंदर यू हैव टू फाइल अ कंप्लेन। इफ वुमेन इज अनेबल टू राइट कंप्लेन, मान लीजिए ऐसे कोई वुमेन है जिसको लिखना नहीं आता है, देन हु इज गोइंग टू हेल्प? देन द चेयरपर्सन और द प्रिसाइडिंग ऑफिसर और द मेंबर्स ऑफ आईसीसी और एलसीसी आर गोइंग टू असिस्ट हर इन राइटिंग दैट कंप्लेन। एंड वॉट इफ मैम सेक्सुअल हैरेसमेंट हो गया वेमेन के साथ एंड नाउ शी डाइज, अब वो जिंदा नहीं है, मर चुकी है, या फिर मेंटली या फिजिकली इनकेपेबल हो गई है, तो क्या उसको जस्टिस का राइट नहीं है? शी हैज द राइट बच्चों। यहाँ पे हु विल फाइल दी कंप्लेन ऑन बिहाफ ऑफ हर? लीगल हेयर ऑफ दैट डेड एग्रीव्ड वुमेन और फिजिकली और मेंटली इनकेपेबल एग्रीव्ड वुमेन के लीगल हेयर्स। ओके, अब जब सेक्शन नंबर 9 में हमने कंप्लेन फाइल कर दी बच्चों, तो डायरेक्टली ऐसे मैटर की इंक्वायरी नहीं होगी, यहां पे सबसे पहले कंसीलिएशन होगा किसके बीच? एग्रीव्ड विमेन के बीच एंड रिस्पोंडेंट के बीच, प्रत्यर्थी के बीच। इनकी कंसीलिएशन करवाएगा कौन? मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था हमारे कॉलेज के टाइम का। ओके, यहां पे करवाएगा कौन इनका कंसीलिएशन? आईसीसी एंड एलसीसी। सेकेंड इज कब तक कंसिलिएशन करना है? बिफोर इंक्वायरी अंडर सेक्शन 11, मतलब इंक्वायरी करने के लिए जरूरी है पहले कंसिलिएशन। क्या पता कंसिलिएशन में मैटर सॉर्ट आउट हो गया, देन वी नीड नॉट प्रोसीड विद सेक्शन 11 एंड वेस्ट द टाइम। इफ कंसिलिएशन और द सेटलमेंट डज नॉट टेक प्लेस और सेटलमेंट इज नॉट अराइव, ओनली इन दैट केस वी विल मूव ऑन टू सेक्शन नंबर 11 वेयर इंक्वायरी विल टेक प्लेस। क्लियर? सो बिफोर सेक्शन नंबर 11 की इंक्वायरी अंडर सेक्शन नंबर 10 कंसिलिएशन इज गोइंग टू टेक प्लेस। एंड When such conciliation can take place? Only on the request of the aggrieved women. It is only if the aggrieved women wants, she can go for conciliation. Aggrieved women ki consent ke bina, no conciliation. And maan lijiye, in conciliation, ma'am, a settlement has been achieved. Ya settlement pe wo dono parties pahunch gayi hai. To inquiry ki zarurat hi nahi hai. Khatam kijiye wahan pe inquiry. No further inquiry under section 11. Section 11 ko hum log chuenge bhi nahi. Now, जब वहां पे सेटलमेंट पे आ चुके हैं, दैट इज व्हेन योर आईसीसी एंड एलसीसी इज गोइंग टू रिकॉर्ड द स्टेटमेंट ऑन विच दे हैव अराइव्ड एट सेटलमेंट, एंड दिस रिकॉर्ड विल बी फॉरवर्डेड टू एम्प्लॉयर आल्सो एंड डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स आल्सो। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स को भी यहाँ पे क्या होने वाला है? वो रिकॉर्ड जाने वाला है जिन ग्राउंड्स पे यहाँ पे क्या हुआ है, कंसीलिएशन हुआ है, और उसकी कॉपी किसको दी जाएगी? एग्रीव्ड वुमेन को भी एंड रिस्पोंडेंट को भी। इज इट क्लियर स्टूडेंट्स? यहां तक समझ आ गया है सबको? इफ इन केस यू आर हैविंग एनी डाउट, डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, एज दिस इज द रिकॉर्डेड सेशन दैट यू आर वॉचिंग। ओके, आई एम अगेन टेलिंग यू, इन केस इफ यू वॉन्ट द पीडीएफ, प्लीज गो एंड एनरोल योर सेल्फ ऑन पीडब्ल्यू ऐप, वहां पे नीति बैच में एनरोल कीजिएगा, आपको ये सेशन पीडीएफ भी मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको क्या मिल जाएगा, डीपीपी भी। अगर सेटलमेंट नहीं हुआ तो सेक्शन 11 में आइए, इंक्वायरी करेंगे हम कंप्लेन में। इंक्वायरी करेगा कौन? आईसीसी और एलसीसी, क्योंकि उसी को इस पर्पस के लिए ही तो बिठाया है हमने। क्या रूल्स के अकॉर्डिंग करेगा मैम? कोई प्रोसीजर होना चाहिए ना इंक्वायरी का, जैसे हमारे सीआरपीसी में दे रखा है। यहाँ पे फिर हम कौन सी इंक्वायरी यूज करेंगे मैम? वी आर गोइंग टू यूज द प्रोविजंस दैट आर गिवन इन द सर्विस रूल्स, जो उस डिपार्टमेंट के या उस वर्क प्लेस के सर्विस रूल। देखो सब जगह का सर्विस रूल होता है, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट पीडब्ल्यू का भी एक अपना आप में सर्विस रूल होगा, तो उसके अकॉर्डिंग क्या होने वाली है, यहाँ पे इंक्वायरी होगी। और मान लीजिए अगर उस वर्क प्लेस का कोई सर्विस रूल्स है नहीं, ऐसी होती है काफी सारी छोटी मोटी कंपनीज जहां का कोई सर्विस रूल्स नहीं है, देन इन दैट केस एज पर द पॉश रूल्स, इस एक्ट के जो रूल्स बने हैं जो आपको बैरक में आपके इस एक्ट के बाद दिखेंगे लास्ट कुछ पेजेस में, तो वहां पे उन रूल्स को हम फॉलो करेंगे। ओके, अगर एलसीसी फॉरवर्ड द कंप्लेन टू पुलिस, अगर नहीं, यहां पे मैंडेटरी प्रोविजन है कि अगर सेटलमेंट पे नहीं पहुंचे हैं तो एलसीसी ने क्या करना है, क्योंकि अब सेटलमेंट नहीं हो रहा ना, हमने इंटरनल कंप्लेन कमेटी या लोकल कंप्लेन कमेटी इसीलिए तो बनाई थी
ताकि मैटर अंदर के अंदर सॉर्ट आउट हो जाए. लेकिन सेक्शन नंबर 10 में इवन आफ्टर कंसीलिएशन प्रोसीडिंग नो सेटलमेंट वॉज अराइव्ड. तो यहाँ पे अब LCC की ड्यूटी बनती है दैट दे आर गोइंग टू फॉरवर्ड द कंप्लेंट टू पुलिस. अब जाइए आप पुलिस थाने में और कोर्ट में देखिए. अब ये कितने दिन में होगा? फ्रॉम द 7 days फ्रॉम रजिस्टरिंग केस. विद इन सेवन डेज फ्रॉम रजिस्टरिंग द केस अंडर सेक्शन 509. तो सेक्शन 509 ऑफ IPC के अंडर पुलिस को ये कंप्लेन आगे फॉरवर्ड की जाएगी. ओके, नेक्स्ट. इफ रिस्पोंडेंट कन्विक्टेड, अगर मान लीजिए रिस्पोंडेंट को कन्विक्ट कर दिया है आपके कमिटी ने, उसको कन्विक्ट कर दिया कि यस नाउ यू आर फाउंड गिल्टी, इंक्वायरी हुई है, नाउ यू आर फाउंड गिल्टी, देन इन दैट केस व्हाट, दैट रिस्पोंडेंट विल बी ऑर्डर्ड टू पे सम टू एग्रीव्ड वुमेन. अब क्या होने वाला है यहाँ पे? अब यहाँ पे इस एग्रीव्ड पर्सन को रिस्पोंडेंट क्या पे करने वाला है? एक सम पे करेगा, एज इसको कॉम्पनसेशन भी बोल सकते हैं हम. ओके स्टूडेंट्स, याद रखेंगे कि जो 7 days है ना, इट इज 7 days फ्रॉम रजिस्टरिंग द कंप्लेन, सॉरी रजिस्टरिंग द केस. जब LCC के पास केस आया उसके 7 दिन के अंदर अंदर दे हैव टू इन्फॉर्म द पुलिस ऑल्सो अबाउट सच इवेंट या अबाउट सच केस. ओके, और ये आपका जो कंप्लेंट है ये कौन से सेक्शन में जाएगा? 509 में जाएगा. ओके, दिस इज जस्ट टू इन्फॉर्म द पुलिस, ओके, दैट सच मैटर इज टेकिंग प्लेस. पॉइंट नंबर 3, दैट ICC एंड LCC हैव द सेम पावर एज अ सिविल कोर्ट, दैट इज टू समन द पर्सन और रिक्वायर द अटेंडेंस ऑफ द पर्सन और टू मेक एनी सर्च ऑफ सीजर. ओके, fourth is that this inquiry has to be completed within 90 days. So this is the second time duration that we have studied. Aur ek humne padha tha term of ICC and LCC, dono hi cases mein 3 years hai. And humne last jo padha tha, yahan padha tha humne ki ye complaint kitne time mein honi chahiye? Within 3 months from date of offense and under section number 11, inquiry dispose of honi chahiye within 90 days. 90 days kab se? Jab se aapki inquiry start hui hai. Now, inquiry into complaint. ये चीज क्या है मैम? इंक्वायरी इनटू कंप्लेंट. अभी तो हम लोग सेक्शन नंबर 11 में पढ़ क्या है? इंक्वायरी इनटू कंप्लेंट. बच्चों यहाँ पे सिर्फ ये बोला है कि कौन इंक्वायरी कर सकता है, किसके पास ये पावर्स हैं और क्या ड्यूरेशन है, दैट इज इट. बट नाउ वी विल स्टडी इन डिटेल कि अगर इंक्वायरी हो रही है तो इंक्वायरी की रिपोर्ट बनेगी, कौन बनाएगा, किसको देगा. अगर उस इंक्वायरी रिपोर्ट में कुछ प्रूफ हुआ है, दैट इज द पर्सन हैज बीन proved guilty or not proved guilty, then in that case what? और क्या जब inquiry चल रही है तो उस case में कोई interim order pass किया जा सकता है या नहीं? This is given under your section number 12. Section number 9 में बच्चों क्या पढ़ा? Complaint. Section number 10 में conciliation. 11 में inquiry in the case. 12th में क्या पढ़ रहे हैं? Interim order. Interim order मतलब क्या? Action while your inquiry is pending. तो ये कब होगा? On the request of the aggrieved women. Aggrieved women बोल सकती है किसको? कि कोई अभी इंक्वायरी पेंडिंग है, प्लीज टेक सम एक्शन. देन इन दैट केस वो बोलेगी किसको? ICC या LCC को. देन ICC और LCC रिकमेंड करेंगे किसको? हमारे बॉस को, एम्प्लॉयर को बोलेंगे, निवेदन करेंगे, वहां पे एक सजेशन डालेंगे कि काम कीजिए, दैट सिंस योर एग्रीव्ड वुमेन हैज रिक्वेस्टेड अस, तो वी आर रिकमेंडिंग यू कि या तो आप इस एग्रीव्ड वुमेन को ट्रांसफर कर दीजिए किसी और एरिया में, किसी और वर्क प्लेस पे, और ग्रांट हर अ लीव ऑफ 3 months, वापस से 3 months, 3 months शिकायत करने का टाइम ड्यूरेशन, एंड नाउ 3 months फॉर व्हाट? फॉर द लीव. अच्छा, ये दिस विल नॉट बी इन इंक्लूजन टू द लीव्स दैट शी गेट्स, दिस विल बी अपार्ट फ्रॉम द लीव दैट शी गेट एज एन एम्प्लॉय. जो एज एन एम्प्लॉय उसको लीव मिलती है, चाहे सिक लीव हो चुकी है और कोई भी लीव हो चुकी है, उसके अलावा ये 3 महीने की लीव उसको इस ऑफेंस के एलिगेशन के दौरान मिलने वाली है. And third is any other relief to aggrieved women which they find is appropriate. Okay? Section number 13 ये कहता है कि अच्छा ठीक है, आपने inquiry pendency के दौरान कोई action ले लिया. Now section number 13 says inquiry report आई है. Inquiry report बच्चों कौन देगा? जो inquiry कर रहा है. और inquiry कौन कर रहा है? Inquiry ICC कर रहा है या फिर LCC कर रहा है. तो when inquiry is completed at that point of time, inquiry will be forwarded from ICC or LCC to district officer. अब हम वो रिपोर्ट किसको देंगे बच्चों? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को देने वाले हैं. डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को नॉमिनेट कौन करता है? कहां पे वहां नोटिफिकेशन या नॉमिनेशन के लिए हमको बताया गया है? सेक्शन नंबर 5 में बताया गया है. ओके, बाय होम? बाय योर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट. नाउ दिस ICC और LCC
is going to forward the inquiry report after the inquiry gets complete to the district officer in how many days? 10 days. अब आ गया अगेन हमारे पास 10 डेज का मामला विच सेज 10 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ कंप्लीशन ऑफ द इंक्वायरी. 10 दिन के अंदर अंदर जब से इंक्वायरी कंप्लीट हुई है गिव इट टू योर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर अंडर सेक्शन नंबर 13. अच्छा 7 डेज का भी हम अभी थोड़ी देर पहले पॉइंट पढ़ के हैं जहां पे आईसीसी या एलसीसी के पास जब से केस रजिस्टर हुआ है फ्रॉम दैट टाइम विद इन 7 डेज दे हैव टू फॉरवर्ड इट टू होम. दे हैव टू फॉरवर्ड दैट कंप्लेंट टू द पुलिस ऑफिसर और द पुलिस स्टेशन अंडर सेक्शन 509. आई विल वंस अगेन रिपीट ऑल द टाइम ड्यूरेशन वंस वी कंप्लीट दिस सेशन. ओके नाउ व्हेन द इंक्वायरी इज कंक्लूडेड if the allegations that are put against that respondent us allegation mein koi bhi aisa offense proof nahi hota hai tab to koi aage action lene ki zarurat hi nahi hai lekin agar wo allegation prove ho jata hai then in that case what jaise hi allegation prove hua humne district officer ko report bheji allegation has been now proved then fir se hamara icc aur lcc ka role. अच्छा आईसीसी और एलसीसी का रोल यहां तक खत्म हो गया. अब डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इज गोइंग टू रिकमेंड एम्प्लॉयर. आईसीसी और एलसीसी ने जब इंक्वायरी पेंडिंग थी तब एम्प्लॉयर को कुछ रिकमेंडेशन दिए. एक बार इंक्वायरी कंप्लीट हो गई और आपने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को रिपोर्ट भेज दी ना आईसीसी और एलसीसी अब शांत हो जाएंगे. अब हमारे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर बोलेंगे एंड किसको बोलेंगे दे आर गोइंग टू टेल इट टू एम्प्लॉयर. व्हाट आर दे गोइंग टू टेल यहां पे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एम्प्लॉयर से कुछ रिकमेंडेशन करते हुए ये बोलेंगे kindly take an action for misconduct. In fact, kindly consider the sexual harassment as misconduct. यहाँ पे district officer employer से request करने वाले हैं. Second है deduct from the salary or wages the sum paid to the aggrieved woman. Employer की sorry respondent की salary में से या wages में से एक amount cut करेंगे जो कि हम किसको देने वाले हैं aggrieved women को देने वाले हैं. अगर respondent fail हो जाता है ये pay करने में तो हम रिकवर कहां से करेंगे. वी विल रिकवर फ्रॉम द एरियर्स ऑफ द लैंड रेवेन्यू दैट आर रिसीव्ड बाय द डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर. जो लैंड रेवेन्यू एरियर्स जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को रिसीव होता है वहां पर से हम वो अमाउंट डिडक्ट करेंगे. एंड द एम्प्लॉयर हैज टू एक्ट ऑन दिस रिकमेंडेशन विद इन 60 डेज. क्या करेगा एम्प्लॉयर 60 डेज के अंदर अंदर उस डायरेक्शंस पे उन रिकमेंडेशंस पे विच दे रिसीव फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर दे आर गोइंग टू वर्क और टेक एक्शन. 10 डेज में डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को आप क्या भेजने वाले इंक्वायरी रिपोर्ट एंड 60 डेज के अंदर अंदर एम्प्लॉयर को डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के रिकमेंडेशंस पे एक्ट करना है. एंड द थ्री इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और द थ्री इंपॉर्टेंट सेक्शन जो कि यहाँ पे पेनल्टी से डील करता है पनिशमेंट से डील करता है प्रोहिबिशन से डील करता है तो फिर यहाँ पे क्या है सेक्शन नंबर 14 में बोला कि पनिशमेंट मिलेगी किस चीज के लिए अगर फॉल्स एलिगेशन लगाया. सुन लो एग्रीव्ड वुमेन जो इस हमारे एक्ट में है एग्रीव्ड वुमेन व्यथित महिला उसको बोला अगर आपने फॉल्स एलिगेशन लगाया है फॉल्स कंप्लेन या मैलिशियस कंप्लेन की है या फिर फॉल्स एविडेंस दिया देन इन दैट केस आईसीसी और एलसीसी विल रिकमेंड डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर. अब यहाँ आईसीसी या एलसीसी रिकमेंड किसको कर रही है डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को रिकमेंड कर रही है कि काइंडली टेक एक्शन अगेंस्ट दैट वुमेन. ये एम्प्लॉयर को कुछ नहीं बोल रहे अब ये बोल रहे हैं डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को सुपीरियर अथॉरिटी को जाके कंप्लेन की है कि मैडम ने ना झूठा दावा लगाया है काइंडली टेक एन एक्शन अगेंस्ट हर. सेक्शन नंबर 16 सेज प्रोहिबिट की है हमने कुछ चीजों को. अच्छा सेक्शन नंबर 6 के बारे में हमने कहां चर्चा की थी बच्चों 16 में आई थिंक व्हेन वी वर डीलिंग आई सेड उसमें आपको पेनल्टी दे रखा नॉट पेनल्टी प्रोहिबिशन दे रखा. ओके आई एम करेक्टिंग माय सेल्फ पेनल्टी नहीं बच्चों प्रोहिबिशन दे रखा है क्योंकि पेनल्टी 17 में दे रखा है. हालांकि 16 एंड 17 दोनों ही आपस में जुड़े हुए हैं क्योंकि 16 में जिन चीजों के लिए आपको प्रोहिबिट किया है उसका पेनल्टी आपको सेक्शन नंबर 17 में दिया है. सो 16 सेज दैट एनी पर्सन इज प्रोहिबिटेड फ्रॉम डूइंग दीज फॉलोइंग थिंग्स बट सेक्शन नंबर 16 का जिक्र वी डिड इन सेक्शन नंबर 4 एंड सेक्शन नंबर 7 वेयर सेक्शन नंबर 16 वॉज द ग्राउंड ऑफ रिमूवल. It was the ground of removal of the members or the chairperson or the presiding officer or the members of ICC or LCC. तो समझते हैं कौन से वो grounds हैं? It says publication or making known content of complaint or inquiry. अगर किसी भी member ने या आपके chairperson ने या फिर आपके presiding officer ने
जो भी पब्लिकेशन या कोई ऐसा कंटेंट जो आपकी इंक्वायरी के दौरान पता चला और द आइडेंटिटी और द एड्रेस ऑफ द विमेन रिस्पोंडेंट और विटनेस का पब्लिकेशन किया है या लोगों को बताया है, सीधा सीधा पनिशमेंट मिलने वाला है आपको। और वो पनिशमेंट कहाँ दी है? सेक्शन नंबर 17 में। पनिशमेंट कितनी कैसे दी जाएगी? या तो अकॉर्डिंग टू सर्विस रूल्स दी जाएगी, एंड अगर सर्विस रूल्स नहीं है तो फिर वॉश रूल्स के अकॉर्डिंग हम उसको पनिश करने वाले हैं। क्लियर? नाउ द इंपॉर्टेंट थिंग ओवर हियर इज कि ये आइडेंटिटी और ये एड्रेस या फिर इस केस के बारे में पब्लिश करना अलाउड है एक केस में। वो कौन सा केस है? इफ जस्टिस हैज बीन सिक्योर्ड टू द विक्टिम ऑफ सेक्सुअल हैरेसमेंट। एक बार केस खत्म हो गया, एक बार आपकी कंप्लेन डिस्पोज ऑफ हो चुकी है और यहां पे विमेन को, दैट इज द एग्रीव्ड विमेन, हैज रिसीव्ड जस्टिस, अब उसके साथ पूरा न्याय हो चुका है, देन इन दैट केस उसके फैक्ट्स और वो चीजें बाहर डिस्क्लोज की जा सकती है, लेकिन विदाउट डिस्क्लोजिंग नेम, एड्रेस एंड आइडेंटिटी ऑफ विमेन एंड विटनेस। आप फैक्ट्स बताइए, आप जजमेंट बताइए। जैसे वी हैव सीन देयर मेनी ऑफ द केसेस दैट वी गेट ऑन लाइव लॉ बार बेंच, है ना? तो यहाँ पे क्या होता है, फैक्ट्स वगैरह सब कुछ बता दिया जाता है, लेकिन कुछ अच्छा पार्टीज के नाम भी बता दिए जाते हैं, बट देयर आर सम यू कैन से कि केसेस जहां पे पार्टीज का नाम नहीं बताया जाता। स्पेसिफिकली वी हैव सीन इन पॉक्सो एक्ट, जहां पे कुछ अलग नाम से उस पर्सन को या उस विक्टिम को बुलाया जाता है। सो आइदर नेम, एड्रेस और आइडेंटिटी विल नॉट बी डिस्क्लोज, ना तो विमेन की ना ही विटनेस की। कब? आफ्टर द जस्टिस हैज बीन सिक्योर्ड। नाउ व्हाट आर द पॉइंट्स दैट आईसीसी और एलसीसी विल कंसिडर बिफोर गिविंग कॉम्पनसेशन, बिफोर गिविंग कॉम्पनसेशन टू दैट लेडी? तो वहां पे जब हम कॉम्पनसेशन इम्पोज कर रहे हैं बच्चों रेस्पॉन्डेंट पे, तो हमारे आईसीसी और एलसीसी को ये देखना है कि विमेन की मेंटल स्टेटस क्या है, कितना उसको मेंटल ट्रॉमा हुआ है, पेन हुआ है, सफरिंग हुआ है, कोई इमोशनल डिस्ट्रेस हुआ है एग्रीव विमेन को, या कोई लॉस हुआ है उसको करियर अपॉर्चुनिटी में। इफ शी हैज इनकर्ड एनी मेडिकल एक्सपेंसेस, यू रिमेंबर डीवी एक्ट में हमने इसको पढ़ा था सेक्शन नंबर 20 में, मॉनेटरी ऑर्डर, मॉनेटरी ऑर्डर कब मिलेगा? इफ शी हैज इनकर्ड एनी लॉसेस इन द अर्निंग, इफ शी हैज इनकर्ड एनी मेडिकल एक्सपेंसेस, तो उस केस में शी गेट्स द मॉनेटरी ऑर्डर एंड कॉम्पनसेशन ऑर्डर अलग मैटर में मिलता है। वहां पे कॉम्पनसेशन ऑर्डर आपको अलग मैटर में मिलता है। ओके, नाउ फोर्थ इज इनकम एंड फाइनेंशियल स्टेटस ऑफ रेस्पॉन्डेंट देखना पड़ेगा, कितना पैसा वो दे सकता है नहीं दे सकता है। पता चला वो भाई की जो इनकम है 20,000 रुपीज पर मंथ ही है और आपने उस पर ऊपर 15,000 रुपीज का कॉम्पनसेशन लगा दिया, नहीं दे पाएगा वो। ओके, या फिर 50,000 या 1 लाख का कॉम्पनसेशन लगा दिया। फिफ्थ इज फीजिबिलिटी ऑफ पेमेंट इन लमसम और इंस्टॉलमेंट्स। यू नीड टू सी द रिस्पॉन्डेंट, द साइड ऑफ द रिस्पॉन्डेंट, कि वो किस में ज्यादा फीजिबल है, कंफर्टेबल है, उसके लिए क्या कन्वीनियंट है, एक साथ वो पूरा अमाउंट दे सकता है या फिर इंस्टॉलमेंट्स में दे सकता है। ओके, सेक्शन नंबर 18 सेज कि अगर कोई भी सेक्शन नंबर 13 में जो हमारा कंसीलिएशन, नहीं सॉरी, कंसीलिएशन सेक्शन नंबर आपके किस में हो रहा है, 10 में हो रहा है। अगर आपके सेक्शन नंबर 13 में जो रिकमेंडेशंस दी जा रही है, अगर उससे कोई भी पर्सन एग्रीव्ड है, तो अपील कहां जाएगी? अपील जाएगी ऐसे कोर्ट या ट्रिब्यूनल को जो कि आपके सर्विस रूल्स में दे रखा है, और अगर सर्विस रूल्स नहीं है तो फिर जो पॉश रूल्स में दे रखा है, दैट इज द प्रिस्क्राइब वर्ड इज गिवन इज प्रिस्क्राइब, प्रिस्क्राइब मीन्स पॉश रूल्स। ओके, एंड ये अपील कितने दिन में करनी है बच्चों? अपील हैज टू बी प्रेफर्ड विद इन 90 डेज, अपील हैज टू बी प्रेफर्ड विद इन 90 डेज। 90 डेज एक जगह और पढ़ा था, कहां पढ़ा था 90 डेज, याद करो फटाफट। 90 डेज वी स्टडीड इन, कहां पढ़ा था? विद इन 90 डेज इंक्वायरी डिस्पोज ऑफ हो जानी चाहिए, विद इन 90 डेज हमारी इंक्वायरी खत्म होनी जानी चाहिए। शुड वी कम टू सेक्शन नंबर 11? यस, ये रहा, विद इन 90 डेज इंक्वायरी को फिनिश कीजिए। ओके, सो दिस इज द पॉइंट रिगार्डिंग कॉम्पनसेशन एंड अपील, इन दोनों को मैंने साथ में लिखा, पनिशमेंट, प्रोहिबिशन एंड पेनल्टी, पीपीपी, इनको मैंने साथ में रखा। नेक्स्ट इज कि हम दो लोगों की ड्यूटीज एक साथ पढ़ेंगे, एक तो है हमारा एम्प्लॉयर। आइए बॉस आपको बताते हैं कि आपकी ड्यूटीज क्या है, है ना, क्या सारी वो लिमिट्स हैं जिनमें आपको रहना है। एंड सेक्शन नंबर 20 सेज दैट ड्यूटी एंड पावर ऑफ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर कौन सा है बच्चों? वही डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर जिसके बारे में हमने सेक्शन नंबर 5 में बोला कि उसको हमारा एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट अपॉइंट करता है, वही डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, वही डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर जिसको कि हमारा आईसीसी और एलसीसी, आईसीसी और एलसीसी क्या कर रहा है, रिकमेंडेशंस दे रहा है। ओके, कब दे रहा है? इन केस कोई भी फॉल्स एलिगेशन लगाया है फीमेल ने,
फॉल्स एलिगेशन कहाँ पढ़ा हमने बच्चों? फॉल्स एलिगेशन हमने सेक्शन नंबर 14 में पढ़ा। ये देखो आईसीसी या एलसीसी किसको रेकमेंड कर रहा है? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को। तो अब इस डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर की ड्यूटीज एंड पावर्स से पहले वी विल कम टू सेक्शन नंबर 19 विच सेज दैट एम्प्लॉयर साहब, बॉस मालिक, सुनिए आपकी ड्यूटी है कि आप विमेन को सेफ वर्किंग एनवायरमेंट दें, अच्छा एनवायरमेंट। आप ये मेक श्योर करें कि डिस्प्ले पीनल कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ सेक्सुअल हैरेसमेंट इफ यू गो टू द ऑफिस। तो अगर कोई फीमेल एंटर कर रही है ऑफिस में तो वहां पे सेक्सुअल हैरेसमेंट के ऑलरेडी पॉलिसीज लगी होनी चाहिए। एंड दिस वॉज द एक्सपीरियंस विच आई फेस व्हेन आई वेंट टू पीडब्ल्यू ऑफिस, व्हेन आई वेंट विजिटेड नोएडा। तो वहां पे द मोमेंट आई वॉज एंटरिंग इन टू द मेन गेट, गोइंग टू द मेन गेट, वहां पे आई सॉ अ बिग बोर्ड जहां पे क्या लिखा था, सेक्सुअल हैरेसमेंट पॉलिसीज लिखी हुई थी। सो दैट इज अ डिस्प्ले जहां पे सब लोगों को पता चलता है दैट हाउ सिक्योर्ड अ वुमन इज एट एनी प्लेस, एनी कंपनी और एनी इंस्टीट्यूट। ओके, थर्ड इज ऑर्गेनाइज वर्कशॉप्स एंड अवेयरनेस। फोर्थ इज नेसेसरी फैसिलिटी टू आईसीसी एंड एलसीसी। क्यों? अगर बॉस ने कंपनी में आने नहीं दिया, कैमरा चेकिंग नहीं करने दी, डॉक्यूमेंटेशन आईसीसी और एलसीसी को नहीं दिया, तो हमारी आईसीसी और एलसीसी सेक्शन नंबर 11 में इंक्वायरी कैसे करेगी? बराबर। सिक्योर अटेंडेंस ऑफ रिस्पॉन्डेंट एंड विटनेसेस बिफोर आईसीसी एंड एलसीसी। तो एम्प्लॉयर बॉस इज गोइंग टू आस्क द रिस्पॉन्डेंट एंड विटनेस, प्लीज जाइए और आईसीसी और एलसीसी के सामने पेश हो जाइए, बिकॉज दे आर मेकिंग इंक्वायरी, दे आर डूइंग वर्क, उनके पास कंप्लेन गई है। मेक इंफॉर्मेशन अवेलेबल। अगर आईसीसी और एलसीसी को कोई इंफॉर्मेशन चाहिए रिगार्डिंग द एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ, एग्जैक्ट एड्रेस ऑफ द रिस्पॉन्डेंट एंड एग्रीव्ड वुमेन, या फिर डेट ऑफ ज्वाइनिंग, द एग्जैक्ट डेजिग्नेशन, द वर्क दैट दे आर एम्प्लॉयड फॉर, देन इन दैट केस उनको ये इन्फॉर्मेशन पहुंचानी पड़ेगी। क्लियर? असिस्टेंस टू वुमेन इफ शी चूजेस टू फाइल अ कंप्लेन अंडर आईपीसी। तो बॉस को हेल्प करना पड़ेगा उसको, किसको? एग्रीव्ड वुमेन को, आईपीसी में केस फाइल करने के लिए। इनिशिएट एक्शन अगेंस्ट परपेट्रर। अगर ऐसा कोई परपेट्रर है जो कि वुमेन को परेशान कर रहा है, जो कि आपका ऑफिस का हो सकता है कि एम्प्लॉय नहीं हो, देन इन दैट केस यू हैव टू टेक एक्शन अगेंस्ट दैट पर्सन। मतलब बॉस को खुद से वॉलंटरी ऐसा कोई एक्ट करना पड़ेगा जो कि इंश्योर करे कि वहां की वुमेन सेफ है। ट्रीट सेक्सुअल हैरेसमेंट एज अ मिसकंडक्ट, हमने अभी पढ़ा था। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, एक बार इंक्वायरी में ये प्रूफ हो गया है कि रिस्पॉन्डेंट इज हेल्ड लाइबर फॉर कमिटिंग सेक्सुअल हैरेसमेंट, तो फिर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर क्या बोलेगा, किसको बोलेगा? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इज गोइंग टू टेल टू योर एम्प्लॉयर, ये रहा एम्प्लॉयर, कि उसके सेक्सुअल हैरेसमेंट के एक्ट को हम मिसकंडक्ट माने कंसिडर करें। मॉनिटर टाइमली सबमिशन ऑफ रिपोर्ट्स टू आईसीसी। अगर आईसीसी को, आई वॉन्ट टू इरेज दिस पार्ट, क्योंकि यहां पे एक मैंने क्या लगाया बच्चों, एक एरो लगाया है। ये जो आईसीसी है ना, आप इसको टाइम टू टाइम रिपोर्ट्स देते जाइए, जो जो इनको रिपोर्ट्स चाहिए ओके दे देंगे, लेकिन आईसीसी को अगर कोई भी रिपोर्ट चाहिए दैट विल बी गिवन बाय एम्प्लॉयर। लेकिन यहां देखो, एलसीसी को कोई भी रिपोर्ट चाहिए दैट विल बी गिवन बाय योर डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर। कौन देगा? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर देगा, नहीं मतलब दे हैव टू इंश्योर कि उनको टाइम टू टाइम सारी रिपोर्ट्स जा रही है। रिपोर्ट्स एज टू व्हाट? रिपोर्ट एड्स टू द रिस्पोंडेंट या फिर एग्रीव्ड वुमेन हो गई है, उनसे रिलेटेड कोई भी डिटेल्स है या कोई भी ऐसी इंक्वायरी रिपोर्ट हुई है, तो इनके पास टाइमली, सॉरी, इनके द्वारा टाइमली आ रही है, ये देखिए आप क्या देखना है। मॉनिटर टाइमली सबमिशन ऑफ रिपोर्ट्स बाय एलसी। हमने बोला इंक्वायरी कौन करता है, इंक्वायरी कहां हो रही है बच्चों? सेक्शन नंबर 11 में हो रही है ना, 11 में इंक्वायरी। तो उस इंक्वायरी रिपोर्ट को प्रिपेयर कौन करता है? एलसीसी और आईसीसी। तो एम्प्लॉयर ये ध्यान देगा कि आईसीसी टाइम टू टाइम रिपोर्ट्स सबमिट कर रही है, या तो हमारे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को या फिर एम्प्लॉयर को, एंड एलसीसी टाइम टू टाइम रिपोर्ट सबमिट कर रही है, ये ध्यान कौन रखेगा? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर। एंड डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर का एक और ड्यूटी होता है दैट वो प्रॉपर मेजर्स लेंगे एनजीओ को एंगेज करने के लिए, ताकि इस एक्ट का या सेक्सुअल हैरेसमेंट के बारे में और अवेयरनेस किया जा सके, एंड राइट्स ऑफ द वुमेन। सो दीज आर द टू पॉइंट्स ओवर विच द डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर इज गोइंग टू एंगेज एनजीओ, दैट इज आइदर टू क्रिएट अवेयरनेस रिलेटेड टू सेक्सुअल हैरेसमेंट और राइट्स ऑफ द वुमेन। Clear? Now, the second last point that we have before us is annual reports. There will be certain annual reports. Annual reports matlab what? Matlab yearly reports jayegi. Aur ye jayegi kiske paas? Section number 22 says that ICC or LCC is going to submit
annual report to district officer एंड डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर विल फॉरवर्ड इट टू स्टेट गवर्नमेंट. देखो बच्चों, रिकॉर्ड बनता है ना, रिकॉर्ड बनता है कि कौन सी प्लेस कितनी सुरक्षित है या कितने केसेस अभी तक पेंडिंग है, कितने केस रजिस्टर हुए और कितने केस डिस्पोज ऑफ हो चुके हैं. सो इसकी जानकारी सबसे अच्छी आईसीसी और एलसीसी को होती है, क्योंकि बेसिकली कंप्लेन तो उन्हीं के पास आती है, इंक्वायरी तो वही करते हैं, रिपोर्ट भी वही फॉरवर्ड करते हैं. तो एनुअल पूरे साल की एक आपको रिपोर्ट सबमिट करने की पड़ेगी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को, और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर किसको देगा? स्टेट गवर्नमेंट को. क्लियर? तो क्या मैं एक हायरकी बना सकती हूँ कि आईसीसी और एलसीसी के पास जाइए पहले, वो इंक्वायरी कंडक्ट करेंगे और इंक्वायरी की रिपोर्ट्स और एनुअल रिपोर्ट्स डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के पास जाएगी, और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर जो आपकी इंक्वायरी रिपोर्ट है उसके बेसिस पे एम्प्लॉयर को सजेशन देंगे, और अगर एनुअल रिपोर्ट्स आ रही है तो वो स्टेट गवर्नमेंट को फॉरवर्ड करेंगे. सो दिस इज योर बेसिक हायरकी. Okay, section number 23 says that employer has to include information. जब भी हमारे employer annual report बना रहे हैं अपने उस company में या institute में कोई भी sexual harassment जो हुआ है पूरे साल में, जब उसकी report बना रहे हैं तो वो सारी information देंगे, कितने case हुए हैं, अगर हुए हैं तो क्या matter रहा है उनका, कितने case dispose of हो चुके हैं, and intimate to district officer. So annual reports मैं कह सकती हूँ किसके पास जाएगी? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के पास जाएगी. अब डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर आगे उसको स्टेट गवर्नमेंट को फॉरवर्ड करने वाला है, लेकिन बेसिकली डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर कौन सी रिपोर्ट को फॉरवर्ड करेगा? जो उसे आईसीसी और एलसीसी से मिली है वो रिपोर्ट डायरेक्ट स्टेट गवर्नमेंट को फॉरवर्ड करेगा. मुझे एक बात बताओ ज्यादा अच्छी रिपोर्ट कौन देगा, इंप्लॉयर या आईसीसी और एलसीसी? ऑब्वियसली आईसीसी एंड एलसीसी, क्योंकि बच्चों ये इंक्वायरी भी तो कंडक्ट कर रहे हैं ना, दे आर कंडक्टिंग इंक्वायरी एज वेल. सो इंक्वायरी के साथ along with that whatever matter or whatever recordings they have done they will forward to district officer, and district officer is going to forward to state government. Is it clear? Next, appropriate government ke kuch powers hain, kuch measures hain, kuch kaam hain jinko ki maine ek sath club kiya hai, and I have added them into a single slide where we have three section 23 24 and 25 23 24 and 25. अब बच्चों देखो, जब मैं सेक्शन नंबर 23 की बात करती हूँ, किसकी बात करती हूँ? सेक्शन नंबर 23 की बात करती हूँ. इट सेज एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की ड्यूटी है मैम, दे आर गोइंग टू मॉनिटर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस एक्ट एंड मेंटेन द डेटा ऑफ ऑल द केसेस ऑफ सेक्सुअल हैरेसमेंट. बराबर चीज. अब एक चीज यहाँ पे ये है कि इस सेक्शन को हमें पढ़ना चाहिए सेक्शन नंबर 44 ऑफ पॉक्सो एक्ट, जिसमें हमने बोला कि उस एक्ट का इंप्लीमेंटेशन या मॉनिटरिंग कौन करने वाला है? नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट और स्टेट कमीशन प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट. लेकिन यहाँ पे किसका ड्यूटी है? अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मीन्स सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट. दे हैव वन मोर ड्यूटी अंडर सेक्शन नंबर 24 जो कि कहता है कि उनको मेजर्स लेने पड़ेंगे इस एक्ट को पब्लिसाइज करने के लिए, मतलब इस एक्ट का प्रचार करने के लिए, इस एक्ट से रिलेटेड अवेयरनेस फैलाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट इज गोइंग टू टेक decisions or measures. Section number 25 says that appropriate government has power to call for the information or inspection or records. Ab appropriate government kin se ye records mangwa sakta hai? ICC se mangwa sakta hai, LCC se mangwa sakta hai, district officer se mangwa sakte hai, employer se mangwa sakte hai. Along with that they can also empower any person to inspect any place or to inspect any record. Clear? और ये इंफॉर्मेशन या रिकॉर्ड्स किससे मंगवा सकते हैं? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर से मंगवा सकते हैं. ओके, बिकॉज जाहिर सी बात है ना मैम, आईसीसी और एलसीसी और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स के पास ही तो सारी इंफॉर्मेशन होती है, लेकिन बेस्ट इंफॉर्मेशन कौन देगा बच्चों? डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर देगा, क्योंकि वो इंक्वायरी कंडक्ट करता है. आईसीसी और एलसीसी के पास तो बहुत बेसिक या रॉ लेवल पे या फर्स्ट स्टेज की रिपोर्ट्स है. क्लियर? नेक्स्ट इज पेनल्टी एंड कॉग्निजेंस. इस सेक्शन नंबर 4 का अगर किसी ने भी क्या किया है? कॉन्ट्रवेंशन किया है. स्पेसिफिकली सेक्शन नंबर 4 में क्या था कि एम्प्लॉयर आपको आईसीसी बनानी है, इंटरनल कंप्लेन कमिटी बनानी है, लेकिन एम्प्लॉयर ने नहीं बनाया, या फिर ही फेल्स टू टेक एक्शन अंडर सेक्शन नंबर 13, 14 और 22. सेक्शन नंबर 13, 14 और 22 में उसने कोई एक्शन नहीं लिया जहां पर उसको एक्शन लेना चाहिए था, तो फिर यहाँ पे, या फिर उसका कॉन्ट्रवेंशन किया, अटेम्प्ट भी किया या अबेटमेंट भी किया, उसके ऊपर फाइन कितना लगेगा बच्चों? 50,000 रुपीज का फाइन लगेगा ऑन फर्स्ट कन्विक्शन. यहीं पर एम्प्लॉयर ने सेकेंड टाइम कन्विक्शन हो गया उसका, फर्स्ट टाइम कन्विक्ट होने के बाद सेकेंड टाइम और एलिगेशन लगा, वंस अगेन कन्विक्टेड, देन देर आर टू थिंग्स दैट विल बी डन.
पहला अब पनिशमेंट लगने वाला है ट्वाइस ऑफ व्हाट वाज इम्पोज्ड फर्स्ट टाइम। तो ट्वाइस में भी आप लार्जर पनिशमेंट लेंगे, जो उसकी मैक्सिमम पनिशमेंट थी जो उसको फर्स्ट टाइम मिली थी उसका ट्वाइस उसको सेकेंड टाइम पे मिलेगा, और साथ ही साथ व्हाट विल बी कैंसल्ड, हिज लाइसेंस विल आइदर बी कैंसल्ड, आइदर बी विड्रॉन या फिर रिन्यू के लिए सब्जेक्ट नहीं किया जाएगा उसको, वो लाइसेंस विच वॉज रजिस्टर्ड और वो लाइसेंस विच वॉज रिक्वायर्ड फॉर कैरिंग ऑन द बिजनेस। हमको पता है कोई कंपनी को अगर कोई काम करना है उनको लाइसेंस चाहिए, उनको कंपनी रजिस्टर करवानी है। इफ दे फेल, मान लीजिए सेक्सुअल हैरेसमेंट किसी कंपनी में हुआ, इफ दे फेल टू परफॉर्म द ऑब्लिगेशन गिवन अंडर सेक्शन 4, 13, 14 और 22, देन इन दैट केस उनका रजिस्ट्रेशन ही कैंसिल कर दिया जाएगा। सेकेंड टाइम कन्विक्शन विल बी, फर्स्ट टाइम इट ओनली 50,000 रुपीज फाइन। ओके, कमिंग टू सेक्शन नंबर 27 विच सेज कॉग्निजेंस। कॉग्निजेंस लेने का पावर यहाँ पे किस में है? ऑन कंप्लेन बाय एग्रीव्ड पर्सन और पर्सन ऑथराइज्ड बाय एलसीसी और आईसीसी। हमेशा यहाँ पे कॉग्निजेंस, सो मोटो कोई भी कोर्ट नहीं लेने वाला है। जरूरी है द कंप्लेन शुड हैव बीन रिसीव्ड आइदर बाय एग्रीव्ड वुमेन और बाय द पर्सन जिसको एलसीसी या आईसीसी ने ऑथराइज किया है। अब यहाँ पे कॉग्निजेंस ले कौन सकता है? या तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास या मेट्रोपोलिटन मजिस्ट्रेट, मतलब इनसे नीचे का कोई भी कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं लेने वाला है। एंड नेचर ऑफ द ऑफेंस क्या है बच्चों? इट इज नॉन कॉग्निजेबल। द नेचर ऑफ द ऑफेंस इज दैट दिस ऑफेंस और एनी ऑफेंस अंडर योर पॉश एक्ट इज नॉन कॉग्निजेबल। नॉन कॉग्निजेबल मीन्स व्हाट? वन ऑफ द स्टूडेंट्स हैड कमेंटेड, मैम कॉग्निजेबल नॉन कॉग्निजेबल का मतलब क्या होता है? बेटा देखो, कॉग्निजेबल वो होता है वेयर अरेस्ट कैन बी मेड without warrant arrest can be done or investigation can also be done, but when it comes to non-cognizable, that is arrest is always done by warrant. Arrest karne ke liye pehle police ke paas arrest warrant hona chahiye, non-cognizable offense. Okay, and the last point that we have is section number 28 kehta hai this act is not in derogation to any act. Special act hai, kyun kisi act ke against hoga, kyun kisi act se contrary hoga, apne aap mein sampurna hai ye act. 29 says that rule making power किसके पास है? Central government. And अगर कोई difficulty आती है in understanding the provisions of this act, who is going to remove the difficulty? Central government. तो दोनों ही cases में central government के पास powers है to remove the difficulty or to make the rules. Now without wasting any time, let's move on to the practice session. And I hope आपको अभी तक का हमने जितना भी discussion किया है वो अच्छे से समझ आया है. Okay? First question before us is that under Sexual Harassment Act, who has the power to take cognizance? Abhi humne cognizance ki baat ki thi. Kaun se section mein padha tha? Section number 27. Okay. It says judicial magistrate first class, metropolitan magistrate second class, or both A and B. So section number 27 says that both judicial magistrate first class or metropolitan magistrate has power to take cognizance. Question number 2 says that POSH Act applies to whom? किसके लिए बना है पॉश? विमेन, मेन, बोथ मेन एंड विमेन। इट इज टॉकिंग इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ विक्टिम। ये हमारे एग्रीव्ड विमेन के बारे में बात कर रहा है। एंड पॉश एक्ट क्या है? पॉश एक्ट कह सकती हूँ इट इज नॉट जेंडर न्यूट्रल, इट इज जेंडर बायस, बिकॉज इट इज टॉकिंग ओनली एंड ओनली अबाउट प्रिवेंशन ऑफ विमेन फ्रॉम सेक्सुअल हैरेसमेंट। तो इट इज ओनली फॉर विमेन, नॉट फॉर मैन। ओके, थर्ड इज सेक्सुअल हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस केम इन टू फोर्स ऑन 2013 का पूछ रहा है। कब एनफोर्समेंट में आया बच्चों? 1 जुलाई, 1 अप्रैल और 9 दिसंबर। इट केम इन टू फोर्स ऑन 9 दिसंबर 2013 एंड 22 अप्रैल 2013 को इसको क्या मिला था? प्रेसिडेंट्स असेंट मिला था। क्या मिला था? प्रेसिडेंट्स असेंट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडर पॉश एक्ट इस फैमिली मेंबर इंक्लूडेड इन द डेफिनेशन ऑफ डोमेस्टिक वर्कर। हमने डोमेस्टिक वर्कर की डेफिनेशन पढ़ी थी। पहले ये बताओ डोमेस्टिक वर्कर कौन होता है बच्चों? डोमेस्टिक वर्कर मींस एनी पर्सन हु हैज एम्प्लॉयड एनी एम्प्लॉय, सॉरी किसी, हाँ किसी एम्प्लॉय को उसने एम्प्लॉय किया है जिससे कि वो क्या करता है, कोई बेनिफिट्स ले रहा है, और उसको एम्प्लॉय कहां किया गया है? हाउस होल्ड सर्विसेज के लिए, हाउस होल्ड वर्क करने के लिए किसी पर्सन को एम्प्लॉय किया गया है वो होता है, वो जिस पर्सन को आपने एम्प्लॉय किया है दैट पर्सन इज कॉल्ड एज डोमेस्टिक वर्कर। बट उसकी डेफिनेशन में कभी भी फैमिली मेंबर, इट इज नॉट वर्कर, इट इज फैमिली मेंबर। ओके,
उस डेफिनेशन में कभी भी फैमिली मेंबर नहीं आता है. येस नो डिपेंड्स ऑन नन ऑफ द अबव. नो. ओके, विच ऑफ द फॉलोइंग कैन प्रोवाइड रिड्रेसल इन केस ऑफ फीमेल डोमेस्टिक इन केस. अच्छा ओके, द क्वेश्चन वॉज राइट स्टूडेंट्स, द क्वेश्चन वॉज राइट. फीमेल डोमेस्टिक वर्कर फाइल्स अ सेक्सुअल हैरेसमेंट कंप्लेन अगेंस्ट हर एम्प्लॉयर. इन विच ऑफ द फॉलोइंग कैन प्रोवाइड रिड्रेसल इन केस फीमेल डोमेस्टिक वर्कर फाइल्स अ सेक्सुअल हैरेसमेंट. अब बताओ जरा, देन इन दैट केस वॉट, विमेन सेल, मेन सेल, बोथ ए एंड बी, और इंटरनल कंप्लेन कमेटी. इंटरनल कंप्लेन कमेटी, यू सी यहां पे ना, वैसे इन्होंने बोला फीमेल डोमेस्टिक वर्कर, सो आई फील देयर शुड बी एलसीसी बिकॉज डोमेस्टिक वर्कर की बात कर रहा है तो वहां पे एलसीसी होना चाहिए. बट सिंस इन दिस ऑप्शन द क्वेश्चन दैट आई गॉट फ्रॉम इज सेइंग दैट इंटरनल कंप्लेन कमेटी है, तो इनकेस अगर ये ऑप्शन आता है जो कि वन ऑफ द स्टेट्स का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, यू शुड गो ओनली विद इंटरनल कंप्लेन कमेटी. लेकिन अगर यहाँ पे आईसीसी भी होता और एलसीसी भी होता, यू वुड हैव गॉन विद एलसीसी, और एलसीसी के साथ ही जाना चाहिए था बिकॉज आईसीसी में आपके अबव 10 वर्कर्स अगर होते हैं तो आपकी आईसीसी कंडक्ट होती है, अगर उससे ज्यादा नहीं है तो फिर एलसीसी. और बेटा कौन से डोमेस्टिक वर्कर्स, दैट इज कौन से हाउस होल्ड में 10 वर्कर होते हैं, हालांकि हो भी सकते हैं, इट इज एन एक्सेप्शन, कोई बहुत बड़ा घर है तो वहां हो भी सकता है ना, बट नॉट नेसेसरी. नाउ दे आर गोइंग टू कंडक्ट आईसीसी, सॉरी कॉन्स्टिट्यूट आईसीसी. ओके, सो इन दैट केस एलसीसी हो जाता है, बट सिंस यू डू नॉट हैव द ऑप्शन देन यू विल गो विद इंटरनल कंप्लेन कमिटी. ओके, नेक्स्ट. ओके, देयर इज वन मोर थिंग. इफ द कंप्लेन इज ऑलरेडी अगेंस्ट एम्प्लॉयर, मतलब आईसीसी तो कंडक्ट है, वी हैव स्टडीड आईसीसी तो ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूटेड है, लेकिन उसके बाद कंप्लेन एम्प्लॉयर के अगेंस्ट हुई है तो उस केस में एलसीसी के पास जाएगा मैटर. उस केस में एलसीसी के पास जाएगा मैटर. हमने ऑलरेडी पढ़ा था कंप्लेन मेड टू हूम, आइदर टू आईसीसी और एलसीसी. ओके, एलसीसी के पास कब जाएंगे, एलसीसी के पास बच्चों देखो तब जाएंगे जब या तो नो आईसीसी या फिर कंप्लेन इज अगेंस्ट एम्प्लॉयर हिमसेल्फ. वो इसलिए बच्चों क्योंकि आईसीसी में हो सकता है वो बायस्ड हो जाए. ओके, क्वेश्चन नंबर 6. विच अमंग द फॉलोइंग कॉन्स्टिट्यूट्स सेक्सुअल हैरेसमेंट अकॉर्डिंग टू पॉश एक्ट? अनवेलकम फिजिकल कॉन्टैक्ट एडवांसेस, अनवेलकम सेक्सुअली कलर्ड रिमार्क्स, और ट्रैफिकिंग, और एसिड अटैक. सिंपल आंसर है दिस, अनवेलकम फिजिकल कॉन्टैक्ट. अब ये आपको कहां मिलेगा बच्चों, 2N, 2N में दे रखा है, सेक्शन नंबर 3 में नहीं. कोई भी नहीं बोलेगा सेक्शन नंबर 3 में, बिकॉज 2N के 5 पॉइंट्स प्लस सेक्शन नंबर 3 ऑफ दिस एक्ट का कोई भी 1, 2, 3, 4, 5, और इसमें भी कितने पॉइंट्स है हमारे पास, 1, 2, 3, 4 and 5, इनमें से कोई भी अगर एक एलिमेंट सेक्शन नंबर 3 के साथ मिक्स होता है तो फिर वो क्या होता है बच्चों, सेक्सुअल हैरेसमेंट. ओके, क्वेश्चन नंबर 7. इन हाउ मेनी डेज इंक्वायरी अंडर सेक्शन नंबर 11 हैज टू बी कंप्लीटेड? 30 डेज, 60 डेज, 90 डेज, और 1 ईयर. मैंने बोला था टाइम ड्यूरेशन का सबका एक चार्ट होना चाहिए आप सबके पास, इट इज 90 डेज. ओके, वॉट इज द टाइम लिमिट फॉर फाइलिंग अ कंप्लेन फॉर सेक्सुअल हैरेसमेंट अंडर पॉश? पहले तो बताओ कौन से सेक्शन में दिया है हमको, इज इट अंडर योर सेक्शन नंबर 9? इज इट अंडर योर सेक्शन नंबर 9, जहां पे हम बोल रहे हैं कि हमें कंप्लेन अगर फाइल करनी है, फाइल करनी तो कहां होगी, राइट? उसी में आपको दे रखा है, दैट इज 3 मंथ्स, एटलीस्ट 3 मंथ्स के अंदर अंदर ही आपको क्या करना है, कंप्लेन फाइल करनी है. एंड इनकेस अगर आपका ऑफेंस कंटिन्यूइंग ऑफेंस है, देन मतलब काफी टाइम से चलता आ रहा है, देन इन दैट केस लास्ट टाइम व्हेन द सेक्सुअल हैरेसमेंट टुक प्लेस, उसके 3 महीने के अंदर यू हैव टू फाइल द कंप्लेन. सो दैट वॉज ऑल इन द POSH Act, that is Prevention of Women from Sexual Harassment Act 2013, and I hope आप सबने ये session बहुत enjoy किया होगा. Now the important thing that you all have to do is आप Telegram पे Law वाला channel को join करेंगे. वो क्यों join करेंगे बच्चों, क्योंकि आपको class के सारे updates वहीं पे मिलने वाले हैं, point number one. And point number two, you are going to download the PW app, जहां से आप नीति batch को enroll करेंगे. नीति batch is completely free of cost. इस बैच को एनरोल करने से क्या होगा बच्चों, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, इस सेशन की पीडीएफ आपको नीति बैच एनरोल करने से मिल जाएगा. ओके, सो दिस इज द पॉइंट व्हिच आई वांटेड टू डिस्कस. सो ऐसा नहीं है कि पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रही है, जस्ट गो वंस एंड डाउनलोड द पीडीएफ. नॉट जस्ट पीडीएफ, यू आर गोइंग टू हैव डीपीपी ओवर देयर. पीडीएफ से भी ज्यादा जरूरी है डेली प्रैक्टिस, डेली प्रैक्टिस, डेली पेपर प्रैक्टिस.
वाई? बिकॉज ये सेशन हमने यहाँ पढ़ लिया, वी डिस्कस्ड वेरी लेस नंबर ऑफ एमसीक्यूज ओवर हियर, रिमेनिंग यू विल रिसीव इन डीपीपी, आपको क्विज फॉर्मेट में भी पीडब्ल्यू में काफी सारे क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे. ओके, सो आई होप यू ऑल हैव एंजॉयड दिस सेशन. नाउ वी विल मीट इन अनदर न्यू सेशन. टिल देन, थैंक यू सो मच.